بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تمام تعريفين الله رب العزت کے لیے ہیں اور ہر قسم کی رحمت اور درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہو۔ آج کا ہمارا یہ کلاس گزشتہ ترتیب کے اعتبار سے 80 نمبر کلاس ہے، جس میں آج ہم انشاء اللہ تعالی سورۃ المائدہ کے شروع سے آغاز کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورۃ المائدہ، قرآن مجید میں سورۃ المائدہ جو ترتیب کے اعتبار سے پانچویں سورت ہے، یعنی ترتیب موجودہ ترتیبی کے اعتبار سے قرآن مجید میں پانچویں نمبر پہ ہے، لیکن اپنے نزول کے اعتبار سے، نازل ہونے کے اعتبار سے، شریعت کے اعتبار سے یہ سورت آخر النزول ہے، آخری نازل ہونے والی سورتوں میں سے ہے۔ بلکہ بہت سارے احکامات ایسے ہیں کہ جن کو آخری اس لیے سمجھا جاتا ہے کہ ان کا ذکر سورت مائدہ میں آ گیا ہے۔ سورت مائدہ میں آنے کی بنیاد پہ ان احکامات کو آخری احکامات سمجھا جاتا ہے، اور اس سورت کا نام المائدہ، اس سورت کے آخر میں چل کے ایک واقعہ آئے گا بنی اسرائیل کا، کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا تھا کہ اللہ ہمارے لیے زمین سے مائدہ اتار دے۔ مائدہ کا معنی ہوتا ہے دسترخوان، وہ والی یعنی ٹیبل یا وہ والا ڈائننگ جس پہ کھانا رکھا ہوتا ہے، کھانا کھانے کے لیے جب ہم کسی بھی اپنے اس پہ بیٹھتے ہیں ایک ٹیبل پہ، اور سامنے جو ہمارے سامنے بچھایا جاتا ہے جس پہ کھانا رکھا ہوتا ہے اس کو مائدہ بولتے ہیں۔ تو مائدہ جو ہے کھانا، یعنی سجا ہوا ایک جگہ پہ، اس کو مائدہ بولتے ہیں۔ تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے طلب کیا تھا، بنی اسرائیل کے لوگوں نے، کہ اے اللہ ہم تیری رحمت اور برکت کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے اوپر آسمان سے ایک اسی طرح تیار شدہ کھانے کا ایک مہمانی اور میزبانی ہمارے پہ نازل کر دیں۔ اب یہ نازل ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، واقعہ انشاءاللہ وہاں پہ جا کے پڑھیں گے۔ وہ واقعہ چونکہ اس سورت کے اندر ہے اور اس سورت کے آخر میں ہے، اسی کی مناسبت سے اس سورت کا نام سورت المائدہ ہے۔ سورت البقرہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، اور بقرہ کا ایک چھوٹا سا واقعہ اس میں آیا ہے، اور اسی سے اس سورت کا نام سورت بقرہ پڑ گیا ہے۔ جبکہ سورت بقرہ میں بہت بڑے بڑے احکامات دیے ہیں معاشرے کے اعتبار سے، اور انسان کو اپنا معاشرہ کیسے گزارنا ہے وغیرہ وغیرہ، اور بہت بڑی چیز سورۃ بقرہ میں اللہ کی وہ توحید کی آیت ہے جسے اعظم آیت کہا جاتا ہے، آیت الکرسی، لیکن سورت کا نام سورۃ البقرہ ہے۔ تو یہ سورتوں کے نام اللہ تعالیٰ نے رکھے ہوئے ہیں، کسی انسان نے نہیں رکھے ہوئے ہیں، یہ سورتوں کے نام اللہ کی طرف سے ہیں، کسی انسان کی طرف سے وضع کردہ نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے یہ سورتوں کے نام جیسے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے، ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے امت کو پہنچا دیے ہیں۔ اس میں کیا حکمت ہے، اللہ اعلم۔ ہمارے لیے ایمان لانا ہے کہ سورتوں کے نام اللہ کی طرف سے ہیں۔
सूरत अल-माईदा, ये जैसे मैंने बताया कि आखिर नुज़ूल सूरतों में से है, आखिर में नाजिल होने वाले में से है, और इस लिहाज से ये मदनी सूरत है। ये मदनी सूरत है। अल्लाह ताला ने इसमें भी बहुत सारे अहकामात दिए हैं, बल्कि बहुत बुनियादी अहकामात अल्लाह ताला ने इसमें जो है वो दिए हैं। अल्लाह ताला ने सूरत का आगाज़ फरमाया है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिलउकूद। सूरत का आगाज़ ही अल्लाह के हुक्म और ऑर्डर से है। उमूमन होता यह है कि अल्लाह ताला कोई यानी अल्लाह तब्बुल इज़्ज़त अपनी हमदो सना से, अपने किसी यानी तौहीद से सूरतों के आगाज़ करते हैं। और एक और बात समझ लें कि जो मक्की और मदनी सूरतें हैं, इसमें थोड़ा सा इम्तियाज़ ये भी है कि मक्की सूरतें में अल्लाह ताला अपनी तारीफ़ात, क़यामत का ज़िक्र और जन्नत और दोज़क को ज़्यादातर फरमाता है, जबकि मदनी सूरतों में अहकामात होते हैं, ऑर्डर्स होते हैं, क्या अल्लाह ताला का ऑर्डर है। तो इस सूरत का आगाज़ ही अल्लाह ताला ने एक ऑर्डर से फरमाया, और अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, औफू बिल उकूद, पूरा करो अपने अहदो पैमान को, अपने वादों को पूरा करो। अपना अहद किया हुआ, जो भी किसी के साथ कोई वादा कर लिया जाता है, जो भी किसी के साथ कोई यानी वादा या किसी के साथ कोई एग्रीमेंट जब इंसान तय कर लेता है, तो उसको उसे पूरा करना होता है। ये एक जर्नल हुक्म है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल मुस्लिमूना अला शुरूतिहिम, मुसलमान अपनी उन शर्तों पे पूरा उन्हें उतरना होता है जो भी वो आपस में तय कर लेते हैं। अब याद रख लें, यहाँ पे एक बात समझाना चाहता हूँ कि ये बात मैंने बार बार बावर कराई हुई है, बार बार इस बारे में बताया है कि इंसान के दो तरह के मामलात हैं, एक इसके वो मामलात हैं जिसका ताल्लुक मज़हब या दीन से है, नमाज पढ़ना, हज करना, रोज़ा रखना, ज़कात देना, इन इबादात में, क़ुरान मजीद पढ़ने में, दुआ करने में, सब कुछ नाजायज़ होता है, यहाँ तक कि उसके जायज़ होने की दलील मिल जाए। दीन के अंदर कुछ नहीं है सिवाय उसके कि जो साबित हो गया। जो इंसान के दुनियावी मामलात होते हैं, वहाँ सब कुछ जायज़ है सिवाय उसके कि जिससे मना कर दिया गया, दीन के अंदर हमें ये नहीं बताया गया ये कारोबार करो, ये काम करो, ये बिज़नेस करो, ये करो, वो करो, ये नहीं बताया गया, ये खाओ, ये नहीं बताया गया, ये पहनो, वो पहनो, ये नहीं बताया गया। दुनिया के अंदर, दुनिया के मामलात में शरीयत ने ये बताया कि ये ना खाओ, ये ना पहनो, और ये मामला ना करो। तो दुनियावी अहकामात में अल्लाह ताला की, अल्लाह के रसूल की तरफ से ममानअत, मना होना चाहिए होता है, किसी चीज़ के जायज़ होने की दलील नहीं चाहिए होती है। तो मुसलमान अपना बिज़नेस करने में, अपना कारोबार करने में, अपना कोई भी मामला करने में, किसी तरह की भी शर्तें जब तय कर लें तो उनको पूरा करना है। ये अल्लाह ताला का हुक्म है यहाँ पे, या अय्युहल्लज़ीन आमनू औफू बिलउकूद, कि जो भी तुम आपस में अहद व पैमान कर लेते हो, फिर उसको जो है वो पूरा किया करो। ये नहीं है कि फिर इंसान कहे कि नहीं जी, मैंने एग्रीमेंट तो कर लिया था लेकिन मैं नहीं कर सकता हूँ ये काम, ऐसा नहीं है। जो भी इंसान एग्रीमेंट कर लेता है, हाँ अगर कोई ऐसा एग्रीमेंट है जिसमें अल्लाह की नाफरमानी हो रही है, एक नाजायज़ काम पे
यानी इंसान को ये शर्त लगा लेता है, अगर कोई भी ऐसी शर्त लगा गई है जो अल्लाह या अल्लाह के रसूल के अहकामात में वो शर्त नाजायज़ है, तो उस शर्त का पूरा करना कोई ज़रूरी नहीं है, उस शर्त का पूरा करना कोई ज़रूरी नहीं है जिस शर्त का अल्लाह या अल्लाह के रसूल के हुक्म में मुखालफत हो रही है, मुखालफत हो रही है। मिसाल के तौर पे निकाह करने में अगर ये शर्त लगाई जाती है कि हम आपको अपनी बेटी इसलिए दे रहे हैं कि आपको हमारी बेटी के अंडर या हुक्म उनके मतहत रहना पड़ेगा, या आपको उनको इस शहर से बाहर नहीं ले जा सकते हैं, या आपको जो है वो हर सूरत में हमारी बेटी को हमारे घर में ही रखना होगा, हर वो शर्त जिसमें कोई ऐसी मुखालफत आती हो अल्लाह या अल्लाह के रसूल की या शरीयत की, उस शर्त को बता के छोड़ दिया जाता है, उस शर्त को इंसान को पूरा करना नहीं है। यानी अगर कोई इंसान किसी के साथ मामला करता है, कहता है मैं इस शर्त पे तेरे साथ बिजनेस करता हूँ कि तू मेरे भाई से मिलेगा नहीं, मेरे भाई से बात नहीं करेगा, मेरा जो है यानी कोई भी गलत काम, तो कुल्लु शर्तिन लैसा फी किताबिल्लाहि फहुवा रद्दुन, हर वो शर्त जो अल्लाह या अल्लाह के रसूल की मुखालफत में आ रही होगी वो शर्त मरदूद होती है, उस शर्त का पूरा नहीं किया जा रहा होता है। उमूमन निकाह के अंदर एक निकाह नामे में एक शर्त लिखी हुई होती है कि क्या निकाह का हक खामिद अपनी बीवी को देता, तलाक़ का हक क्या बीवी को खामिद तफवीज़ करता है या नहीं करता। यानी खामिद अपनी तरफ से ये हक अपनी बीवी को दे दे कि तुम जब चाहो मेरी तरफ से अपने आप को तलाक़ दे सकती हो, जब चाहो तुम अपनी तरफ से यानी मेरी तरफ से मेरा वकील बन के अपने आप को तलाक़ दे सकती हो। इसको कहा जाता है कि ये शर्त है जिसको शर्त तफवीज़ तलाक की है, क्या ये शर्त खामिद ने हक बीवी को दिया है या नहीं दिया है। पहले नंबर पे तो इस मसले में हमारे यहाँ उलमा में इख्तलाफ़ है कि अगर ये हक बीवी को दे दिया जाता है तो बीवी के हक में ये हक आ जाता है कि नहीं आ जाता है। वल्लाहु आलम, राजह बात तो ये है कि अगर खामिद ने हक बीवी को दे दिया कि तुम मेरी जगह पे अपने आप को तलाक दे सकती हो, तो अगर वो तलाक दे देती है तो तलाक हो जाएगी, तलाक हो जाएगी क्योंकि खामिद ने ख़ुद हक दे दिया है। लेकिन इस तरह के और बहुत सारे मामलात हैं जिनके अंदर ऐसी शर्तें लगा दी जाती हैं जिन शर्तों का पूरा करना सही नहीं होता है, तो उन्हें ना पूरा किया जाए। लेकिन जब अल्लाह की नाफरमानी नहीं हो रही है, अल्लाह के नबी की नाफरमानी नहीं हो रही है, तो वो शर्त, वो अहदो पैमान, वो किया हुआ वादा पूरा करना लाजिम है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु औफू बिलउक़ूद का एक माना और एक मफहूम ये भी है। दूसरा इससे ये भी अहदो पैमान से मतलब लिया जाता है कि अल्लाह ताला ने जो मोमिन को अहकामात दिए हैं, जो आर्डर दिए हैं, ये अल्लाह के अहदो पैमान हैं। अल्लाह से इंसान ने वादा किया था कि मैं तुझे रब मानूंगा, अलस्तु बिरब्बिकुम। अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में भेजने से पहले आदम अलैहिस्सलाम के साथ उनको आलम अरवाह में जमा किया और सबसे एक वादा लिया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। सब ने कहा था भला। अब जैसे हम बचपन की बातें, बचपन में बच्चा दूध पीता है, खेलता है, क्या क्या करता है, बड़े होकर बचपन की बातें हर इंसान को खुद याद नहीं होती हैं, इसलिए कि उसके अंदर उस वक़्त दिमाग के अंदर जो एक मेमोरी है, जो उसे सेव करने की ये चीज़ है, वो उसकी वो चीज़ नहीं होती है कि जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है तो उसके दिमाग की वो मेमोरी जो है वो भी बढ़ जाती है। तो बच्चे को बचपन की चीज़ें यानी बड़े होकर हमें बचपन का दूध पीना, बचपन का खेलना, बचपन में कैसे हम पैदा हुए थे, सब चीज़ें याद नहीं होती हैं।
लोग हमें बताते हैं कि बचपन में आप ऐसे थे। इसी तरह इस दुनिया में आने से पहले जो हमने रब के साथ वादा किया था वो हमें याद नहीं है, किया सबने था लेकिन याद नहीं है। वो अल्लाह ने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेज के अल्लाह ने बताया कि अल्लाह से तुम ये वादा करके आए थे कि अल्लाह को इलाह और अल्लाह को रब मानना है। अल्लाह को रब मानने का मतलब ये है कि वही हमारा खालिक है, वही हमारा राज़िक है, वह अपने इस देने में अपने इस करने में वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है, ये है उसकी रुबूबियत को मानना। तो अल्लाह ताला से जो अहद व पैमान करके आए हैं उसको पूरा करना ये अल्लाह का अहद है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने सूरत के शुरू में स्टार्टिंग में जब ऑर्डर या अहकामात देने शुरू किए हैं तो एक जर्नल हुक्म दिया, जर्नल हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु औफू बिलउकूद। ये उकूद अक़द की जमा है और अक़द कहते हैं ये जो है दो दो धागे को, दो रस्सियों को आपस में गिरा देना, आपस में दो चीज़ों को जोड़ना, दो रस्सी को, दो चीज़ों को, दो तारों को आपस में जो है वो टांका लगा देना, ये जो है एक अक़द होता है, ये जोड़ना होता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुमने इस तरह का पक्का जब जोड़ कर लिया है, और अक़द कहते हैं पक्की गिरा लगाना सख्त तरीके से ताकि आइंदा से ना टूटे, तो अल्लाह ताला के जो अहकामात तुम्हारे ऊपर पक्के अहद व पैमान से किए हुए हैं या लोगों से मामलात में जो आपने मामला तय कर लिए हैं, अब दोनों का पूरा करना तुम्हारे ऊपर ज़रूरी है। ये पहला हुक्म है इस सूरत के आगाज़ में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु औफू बिलउकूद। आगे फरमाया उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम। अब अगला ऑर्डर या अगला हुक्म अल्लाह का ये आता है। एक बात याद रखें कि कुरान मजीद सारा ही हिदायत है, कुरान मजीद सारा ही अल्लाह ताला की कलाम है, लेकिन जो अल्लाह के ऑर्डर्स हैं, अल्लाह के अहकामात हैं, ये हर एक इंसान को जानना ज़रूरी है कि अल्लाह हमें क्या ऑर्डर देता है। अल्लाह ने हमें डराया है, धमकाया है, खुशखबरियाँ दी हैं, इसलिए दी हैं कि अल्लाह के ऑर्डर्स को पूरा किया जाए, अहकामात को पूरा किया जाए। तो वो अहकामात जो अल्लाह ने ख़ुद बराए रास्त हमें दिए हैं वो कुरान मजीद की इन आयात में या आयात में होते हैं, जिनका जानना या समझना ज़रूरी होता है। फरमाया अब हुक्म ये है उहिल्लत लकुम, हलाल कर दिया गया है तुम्हारे लिए, हलाल कर दिया गया है तुम्हारे लिए। बहीमतुल अनआम, बहीमतुल अनआम, ये जो अनआम हैं ये कहते हैं चार पाँव वाले जानवर को, और चार पाँव वाले जानवर बहीमा ये यानी बहम से है, बा हा मीम, बा हा आँखों वाली और मीम से, और जिसको हम अपने अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं इबहाम, इबहाम हम कहते हैं मुझे इस बात में इबहाम है, यानी मुझे इस बात में ये बात मेरी अक़ल में पूरी तरह समझ नहीं आ रही है, तो मुझे इस बात में इबहाम है कि ये बात असल क्या है, मेरी समझ में नहीं आ रही है। तो समझ में ना आने वाली चीज़ को इबहाम और बहम से निकाला जाता है, और चार पाँव वाले जानवर, उन जानवरों को बहीमा इसलिए कहा जाता है कि वो इंसान की तरह अकल और शऊर से समझ नहीं सकते हैं। बहीमतल अनाम के उहिल्लत लकुम बहीमतल, बहीमतल अनाम के ए इंसानों तुम्हारे लिए छुपाए चार पाँव वाले जो जानवर हैं, जो बेअक़ल होते हैं बेचारे, वो तुम्हारे लिए सब के सब हलाल हैं, इल्ला मा युतला अलैकुम, सिवाय उसके कि जिनके बारे में तुम पे तिलावत करके बताया जाएगा कि ये हराम है। इसके अलावा जो भी चार पा
पाँव वाले जानवर हैं, ये तुम्हारे लिए हलाल हैं। अब चार पाँव वाले जानवर ये तुम्हारे लिए हलाल हैं, और इंशाअल्लाह अगली आयत नंबर 3 में इसी सूरत में हम इस मौजू पे तफसील के साथ जो है वो जानेंगे। अभी हम सिर्फ़ इन आयात का तर्जमा करते हैं और हलाल और हराम पे आगे आयत पूरी तरह आ रही है कि ताकि मा युतला अलैकुम की भी तफसील आ जाए कि जो तुम पे तिलावत किए जा रहे हैं उनके अलावा से। अब कौन से जानवर तिलावत में आए हैं, वो आयत नंबर 3 में आ रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया ये तुम्हारे लिए हलाल हैं, गैर मुहिल सईदी व अंतुम हुरुम, हाँ ये चार पाँव वाले जानवर भी अगर शिकार करने वाले हैं, जैसे हिरन है, जैसे जो है वो इस तरह के जानवर जो कि जिनका इंसान शिकार करता है, जिनको इंसान शिकार करके जो है वो खाता है, तो फरमाया हाँ वो भी तुम्हारे लिए जो हैं वो यानी हलाल हैं, लेकिन गैर मुहिल सईदी व अंतुम हुरुम, जब तुम इहराम की हालत में हो उस वक़्त तुम शिकार को हलाल करने वाले ना हो। उस वक़्त तुम शिकार को हलाल नहीं कर सकते, इहराम की हालत में शिकार करना जायज़ नहीं है। इन्नल्लाह यहकुम मा युरीद, अल्लाह ताला जो चाहता है अपना हुक्म और ऑर्डर देता है, अल्लाह ताला जो चाहता है अपना हुक्म और ऑर्डर देता है। अल्लाह से ये नहीं पूछा जा सकता कि अल्लाह तूने ये क्यों किया, किस लिए किया। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि ये, अल्लाह ताला से ये नहीं पूछा जा सकता कि तूने क्यों ये ऑर्डर दिया है। फरमाया अल्लाह है, तुम्हारा रब है, इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, बेशक अल्लाह ताला जो चाहता है हुक्म दे, जो चाहता है उसका हुक्म देता है। गोया कि अल्लाह ताला इस चीज़ को बावर कराना चाहता है कि ए ईमान वालो, इस आयत में जो अल्लाह का ऑर्डर है ये अल्लाह ने अपने इरादे से, अपनी समझ से तुम्हें हुक्म दिया है। ये नहीं कह सकते हो तुम ये नहीं कह सकते हो कि अल्लाह ने क्यों हमारे ऊपर ये जानवर हलाल किए, क्यों फलां को यानी क्यों फलां को हराम किया। असल में लोग जो है ना वो पूछते हैं बाज़ दफ़ा कि अल्लाह ने फलां को क्यों हराम किया, अल्लाह ताला ने खिंजीर को क्यों हराम किया है, अल्लाह ताला ने शराब को क्यों हराम किया है। भाई क्यों, ये जो क्यों का जवाब है ना वो अल्लाह ने इस टुकड़े में दिया है कि इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, अल्लाह ताला जो चाहता है हुक्म देता है। हम मुसलमान याद रख लें एक बात, इस्लाम में आने में, दाखिल होने में कोई जबर नहीं है, कोई इकराह नहीं है कि आप जबरन मुसलमान हो जाएं, ये अल्लाह ताला ने किसी को मजबूर नहीं किया। लेकिन जब मुसलमान हो गए, मुसलमान हो गए तो अब ऑर्डर मानना ज़रूरी है। इस्लाम का एक हिस्सा है कि हम गैब पे ईमान लाते हैं, और गैब क्या मतलब है कि जो हमने नहीं देखा है और जो अल्लाह या अल्लाह के रसूल ने हमें बताया है, जो हमने नहीं देखा है और अल्लाह के रसूल ने हमें बताया है, तो वो हम उसको मानते हैं। ये मतलब है गैब का। तो अगर इंसान मुसलमान होने के बाद फिर ये चीज़ों पे एतराज़ करने लग जाए कि अच्छा वो हुक्म क्यों आया है, वो हुक्म क्यों आया है, वो किस लिए दिया है, किस क्यों अल्लाह ताला ने इसको हराम कर दिया है, तो भाई तुम कौन होते हैं क्यों कहने वाले, दो टके की तेरी अक़ल नहीं है, तुझे ये पता नहीं है कि उससे पूछ लिया जाए ना कि उससे कोई मुश्किल सा सवाल कर लें कि अच्छा फलाना सॉफ्टवेयर तुझे चलाना आता है, फलां तुम चार्टर्ड अकाउंटेंट के सॉफ्टवेयर को चला सकते हो, फलां तुम एटम बम के सॉफ्टवेयर को ऑपरेट कर सकते हो, दो टके की तेरी अक़ल नहीं है जिस अल्लाह ने इंसान को ये अक़ल दे के ये सब चीज़ें बनवा दी हैं। वो अल्लाह ताला जो हुक्म और जो ऑर्डर देता है वो सब कुछ कर सकता है। तो इन तमाम चीज़ों का जवाब पहली आयत में ही अल्लाह ताला ने दे दिया है कि क्यों हराम हैं।
अब हम हिकमत तो बयान कर सकते हैं और वो हिकमत जो हमें समझ आ जाए। एक बात नोट कीजिए, हर काम में हिकमत तलाश करना। कुछ लोगों ने ज़िंदगी इसी पे लगा देते हैं कि अल्लाह ने फ़लाँ चीज़ हराम की है तो इसमें हिकमत ये है, अल्लाह ने फ़लाँ हुक्म दिया है तो इसमें हिकमत ये है, अल्लाह ताला ने जो ये चीज़ बनाई है इसमें हिकमत ये है। किसी चीज़ों में हिकमत का पता लग जाना एक अच्छी बात है, लेकिन इंसान इसका मुकल्लफ नहीं है, इंसान इसका मुकल्लफ नहीं है, यानी लाजमी नहीं है कि आपको पता चले नमाज का क्यों हुक्म दिया है, फलानी चीज़ क्यों हराम की है। भाई ये हिकमत थी, अल्लाह ताला ने चाहा कि मेरी कोई इबादत की जाए, इसलिए अल्लाह ताला ने दुनिया को पैदा कर दिया और इसलिए दुनिया को अपने बंदों अपनी इबादत और बंदगी पे लगा दिया, वगैरह वगैरह। जो भी हिकमत है ये जानना कोई ज़रूरी नहीं है, अल्लाह आलम, अल्लाह ताला जो चाहे कर। हमने अल्लाह को जब माबूद मान लिया तो फिर इसमें शक की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, कहीं भी शक नहीं हो सकता। इन्नल्लाहा यफ़अलु मा युरीद, ऑर्डर देने के बाद आगे बहुत सारे अहकाम आने हैं, पहले ही समझा दिया इन्नल्लाहा यहकुमु मा युरीद, जो चाहता है अल्लाह ताला ऑर्डर देता है। कोई इंसान कहे कि मैं माँ का लाल हूँ और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह का ये हुक्म गलत है, नाउज़ बिल्ला, उसे अपना इलाज करवाना चाहिए। आगे अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल लदीना आमनू ला तुहिल्लू शाइरल्लाह। अभी ऑर्डर पे ऑर्डर है। अगला हुक्म अल्लाह ने फरमाया कि ए ईमान वालो ला तुहिल्लू शाइरल्लाह। शाइर शाइरा की ये जो है शाइरा की जमा है, जिससे मुराद वो चीज़ें जो अल्लाह ने बतौर अलामत के अपनी इबादत बना दी हैं। अब इसमें शाइर में इन जितने भी इस्लाम के अहकामात हैं वो सारे के सारे इसमें आ जाते हैं। इसी तरह जो अल्लाह ने हमारे लिए जगह बनाई है, मस्जिद है, क़ुरान है, अल्लाह का घर काबा है, हज और उमरे की जगह, हज की जगह अराफात में मिना मुजदलफा हैं, ये तमाम चीज़ें अल्लाह का शाइर हैं, यानी जिससे इंसान शुरूर करके अल्लाह को पहचानता है, जिससे इंसान शुरूर करता है, इंसान के शुरूर में वो चीज़ आ जाती है, इंसान के समझ में वो चीज़ आ जाती है। हाँ, ये चीज़ निशानी है इस बात की कि बनाने वाला हुक्म देने वाला कोई और अल्लाह है। तो वो अल्लाह के शाइर जो काबिल एहतराम हैं उनकी बेहुरमती ना करो। या अय्युहल लदीन आमनु ला तुहिल्लू शाइरल्लाह, अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं अल्लाह के शाइर की सूरत में, उनकी हुरमती तुम्हारे लिए यानी उनके बेहुरमती करना, ये हल्ला या हल्लु तहलील का माना होता है, किस चीज़ को रायगां कर देना। तो यहाँ से ला तुहिल्लु का माना उसे इहलाल ना करो, उसे रायगां ना करो, उसे इग्नोर ना करो, बल्कि उसको वैल्यू और अहमियत दो। ला तुहिल्लु शाइरल्लाह, अल्लाह के शाइर का बेहुरमती ना करो। अब इसमें जैसे मैंने बता दिया कि शाइर में वो सब चीज़ें आ जाती हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, और बाज़ ने इससे हज और उम्रा में जो भी अहकामात होते हैं या जो भी जगह होती हैं उन तमाम को शाइर के साथ भी ताबीर किया है। फरमाया ला तुहिल्लू शाइरल्लाह, अल्लाह के शाइर की बेहुरमती ना करो। अब उसमें से एक अंदाज होता है कि पहले इजमाल और फिर तफसील, पहले अल्लाह ने इजमाली तौर पे कर दिया, अब फिर उसकी तफसील आ जाती है। ऐसा होता है कि एक गुफ्तगु के बलागत का अंदाज होता है, कलाम बलीग होने का अंदाज होता है, पहले एक जर्नल बात करो, ओ सब इधर आ जाओ, अहमद भी आ जाए, यासिर भी आ जाए, अब्दुल्ला भी आ जाए, बकर भी आ जाए। भाई पहले जब सब का बोल दिया तो फिर ये क्यों बोला कि तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ। तो जब सब बोल दिया
सब स्टूडेंट चुप हो जाएं, अहमद भी, बकर भी, अब्दुल्ला भी, फलां भी, फलां भी, तो भाई पहले सब जब बोल दिया तो फिर इसका अलग अलग बोला जाता है उन चीज़ों को थोड़ा सा एहतमाम देने के लिए कि ये काबिले वैल्यू चीज़ें हैं, इनको जो है वो एहतराम में लाजम लाओ, या इन चीज़ों के बारे में ख़तरा होता है कि यहाँ जाके इन चीज़ों से वो पहला वाला हुक्म, जैसे बोला ना टीचर ने सब खामोश हो जाओ, लेकिन उसके माइंड में है कि ये जैद, बकर, उमर, खालिद, फलां फलां ये चुप नहीं होंगे, ये इस गोया कि ये इस आर्डर को थोड़ा सा जो है वो नहीं वैल्यू देने, तो फिर वो टीचर ज़रा ज़ोर से बोल देता है कि सब चुप हो जाओ, बकर, अहमद, खालिद, फलां फलां तुम भी चुप हो जाओ। तुम भी चुप होने से मतलब ये नहीं कि वो पहले ऑर्डर में शामिल नहीं, वो शामिल थे, लेकिन ये बड़े तेज़ और शरारती थे, कहीं ये फिर भी ना कोई शरारत कर लें, इसलिए इनका नाम लेके बोल दिया। तो अल्लाह ताला ने जब ये बोला कि ला तुहिल्लू शाइर अल्लाह, कानून पूरा हो गया कि अल्लाह ताला के अहकामात, अल्लाह ताला के शाइर, इन्हें जो है वो पूरा करो, इन्हें जो है वो इनकी बेहरमती ना करो। अब उनमें से कुछ चीज़ों को नुमाया कर दिया और फरमाया कि वला शहर अल हराम, वला शहर अल हराम, पहली चीज़ कि हुर्मत वाले महीने, अशहर अल हराम, यहाँ पे एक महीना नहीं बल्कि इनमें महीनों, तमाम महीने, यहाँ जिन्स मुराद ली गई है, एक अदद मुराद नहीं है। मैं हुर्मत वाले महीनों की जिन्स यानी वो वाले महीने जो अल्लाह ने काबिले एहतराम दिए हुए हैं। एक बात याद रख लें कि इंशाअल्लाह ताला इन महीनों की तफसील सूरत तौबा में जाके अल्लाह ने बयान फरमाई है कि अल्लाह ताला एक ऐसी ज़ात है वो तीन चीज़ें होती हैं, एक होती है जगह, एक होती है शख्सियत और एक होता है टाइम। अल्लाह ताला जगहों में से जिस जगह को चाहे अपनी मर्ज़ी से कह देता है कि ये जगह बाकी जगहों से ज़्यादा फजीलत वाली है, मस्जिद बाज़ार से ज़्यादा फजीलत वाली है, मस्जिदों से बैतुल्लाह ज़्यादा फजीलत वाला है, हरम में, हरम में और मस्जिदों में बैतुल मुक़द्दस, मस्जिद नबवी फजीलत वाले हैं। ला तुशद्दुर रिहालु इल्ला इला थलासती मसाजिदा, दुनिया में सिर्फ तीन मस्जिदें हैं जिस मस्जिद को बजाते मस्जिद की नियत करके इंसान सफ़र कर सकता है, बाकी मस्जिदों में इंसान नमाज की नियत करके जाता है, बाकी मस्जिदों में इंसान जो है वो उस वहाँ पे कोई तालीम, कोई दर्स की नियत दे के जाता है, लेकिन तीन मस्जिदें ऐसी हैं जिनकी जगह को बनियत करके इंसान सफ़र कर सकता है, और वो सिर्फ़ तीन दुनिया में है, एक मस्जिद हराम, एक बैतुल मुक़द्दस और एक मस्जिद नबवी, यानी अल्लाह का घर मस्जिद हराम मक्का मुकरमा में, मस्जिद नबवी मदीना में, और नंबर तीन बैतुल मुक़द्दस जो फ़लस्तीन में है। अल्लाह ताला इंसानों में से जिसको चाहे फजीलत दे देता है। अल्लाह ने अपने अंबिया को चुना, अपने नबियों में से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, इसी तरह अल्लाह टाइम और औकात में से जिसे चाहे बाकियों पे फजीलत दे देता है। ये इख्तियार मेरे और आप में नहीं है कि मैं और आप अपनी तरफ से कह दें फलाना टाइम ज़्यादा मुक़द्दस है बनिस्बत दूसरे टाइम के, फलानी जगह फलाना शख्स मुक़द्दस है बनिस्बत फलां के, नहीं, ये अल्लाह ने अपने पास इख्तियार रखा है। और अल्लाह ताला ने टाइम में से जो टाइम फ्रेम हमारा है इसको अल्लाह ताला ने घंटों में, मिनटों में जैसे हमने बनाया है, तो अल्लाह ने इसको 12 महीनों में तकसीम किया है। सूरत तौबा में इंशाल्लाह आयत आ जाएगी, इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह 12 शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक समावाति वल अर्द, ज़मीन व आसमान को जब से अल्लाह ने पैदा किया है तब से अल्लाह ताला ने दिन और रात की तादाद जो है वो अल्लाह ताला ने महीनों की तादाद 12 रखी है। इन में से 12 महीनों में से 4 महीने ऐसे हैं जिन्हें हुर्मत वाला और मुक़द्दस महीने बनाया गया, एहतराम वाले। उन 4 महीनों में रमज़ान नहीं है, रमज़ान की एक अलग से फजीलत है, एक और तरह की फजीलत है कि रमज़ान का महीना जो है ये अल्लाह के इबादत के लिए ख़ास है।
लेकिन ये हुर्मत वाला महीना नहीं, हुर्मत वाले महीने एक और पहलू से अहम होते हैं, और वो पहलू ये है कि उन महीनों में कोई कत्ल नहीं करना, कोई ज़्यादती नहीं करनी, कोई जुल्म नहीं करना। और अफसोस है हमारे मुसलमानों पे कि हम अपनी हिस्ट्री में या अपने रोज़मर्रा अयाम में उन चार महीनों में और बाकियों में कोई फ़र्क ही नहीं समझते, कोई फ़र्क ही नहीं समझते। अब एक इंसान जुमे के दिन में और बाकी के दिन में कोई फ़र्क तो है ना, कोई फ़र्क तो है ना कि यार आज जुमे का दिन है, मुबारक दिन है, आज जो है वो जुमे का दिन नहीं है, ये वो दिन। थोड़ा सा एक बतौर मुसलमान पे एक थोड़ी सी जो है वो कैफियत सी होती है। लेकिन उन चार महीनों के बारे में तो कोई कैफियत नहीं होती है। और वो चार महीने क्या हैं, वो चार महीने कौन कौन से हुर्मत वाले हैं? एक रजब का महीना है जो रमज़ान से एक महीना पहले आता है, रमज़ान से पहले है शाबान और शाबान से पहले है रजब का महीना, ये एक है। और तीन महीने लगातार हैं जो कि जिसमें बड़ी ईद आती है, ईद उज़ुहा जिसे हम कहते हैं, बकरे वाली ईद, ईद क़ुरबान, वो ज़ुल्हिज्जा का महीना। उससे पहले भी, उससे पहले एक जो अभी रमज़ान का एक महीना छोड़ के रमज़ान के बाद अगला महीना ज़ुल्क़ैदा का आएगा, इस्लामी महीना ज़ुल्क़ैदा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम, ये तीन महीने लगातार हैं एक साथ जो अल्लाह ने हुर्मत वाले करार दिए हैं। और एक महीना रजब का है, अल्लाह ताला ने फरमाया फ़ला तज़लिमु फ़ीहिन्ना अनफुसकुम। अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे बताया है कि ये जो अल्लाह के एहतराम की चीज़ है, इस एहतराम में ये भी है कि अशहरुल हुरम जो हुर्मत वाले महीने हैं, इनका भी, इनको भी इग्नोर ना करो। ला तुहिल्लु शाइरल्लाह, अल्लाह ताला के शायर को बेहुरमती ना करो, जिसमें ख़ास तौर पे है कि वला शहरुल हराम जो हुर्मत वाला महीने हैं उनकी बेहुरमती ना की जाए। थोड़ा सा तो फ़र्क होना चाहिए ना कि हम शादी ब्याह कर रहे हैं और सर्दियों का सीज़न है, और अभी जो है वो हमारे पास जो है वो जो है नवंबर दिसंबर जनवरी आ रही है और शादी का सीज़न आ रहा है। इस्लामी लिहाज से वो ज़ुल्क़ैदा ज़ुल्हिज्जा के महीने हैं, हम कुछ तो लिहाज कर लें अपने इस इवेंट में कि अब गाने बजाने हराम काम हो रहे हैं। चलें, यानी जहाँ बाकी हमें लिहाज और एहतराम है, वहाँ कहीं ये भी पहलू है कि हम हुर्मत वाले महीनों में चल रहे हैं। ये वो महीने होते थे अरबों के लिए कि बाप का कातिल भी सामने आ जाता था ना, उसे छोड़ देते थे, बाप के कातिल को भी छोड़ देते थे। जहाँ लोगों के पास किसी चीज़ का कोई एहतराम नहीं ना था, इन चार महीनों के अंदर खुल के तिजारतें होती थीं, इधर का काफिला उधर जा रहा है, उधर का इधर जा रहा है, उधर जा रहा है, क्यों, इन दिनों में कोई डाका नहीं डालेगा, इन दिनों में कोई हमें मारेगा नहीं, हुर्मत वाले महीने हैं। तो उस जाहिलियत में ये रखा हुआ था और अल्लाह ने इस्लाम इसको बरकरार रखा है। और हम मुसलमान चूँकि आजकल ये जो अभी चंद सालों का एक दायरा चल रहा है, एक साइकिल चल रहा है, इसमें नवंबर दिसंबर जनवरी ये वाले महीने इन्हीं महीनों में कहीं आते हैं जिनमें ज़ुल्क़ैदा ज़ुल्हिज्जा आता है या मुहर्रम आ रहा होता है, और वहाँ कोई एहसास नहीं होता कि हम कम अज़ कम गलत काम करने में, अपने शादी ब्याहों के अंदर कम अज़ कम नजायज़ कामों में ये पहलू भी रख लें कि अल्लाह ने हुर्मत वाला महीना रखा है। बहरहाल दूसरी चीज़ अल्लाह ताला ने बताई, वलल हदिया वलल कलाइदा वला आमीन अल बैत अल हराम। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हदियुन, एक जानवर है इस्लाम में जिसे हदियुन कहा जाता है, जो हाजी कुर्बानी करने के लिए अपने साथ मक्का मुकरमा में ले जाया करते थे, उसका एक अलग से नाम दिया गया है हादा या हदी, हदी जिसमें दाल के ऊपर भी जज़म होती है, सुकून होता है, हदियुन। ये जो जानवर होता है हदी, ये एक ख़ास नाम दिया गया है कि जब जानवर पे अल्लाह के नाम पे कुर्बान करने की नियत कर ली और उसको बाकायदा ले के जाया जाता था मक्का में,
जब लोग हज करने के लिए जाते थे। लेकिन अब चूंकि ये तसव्वुर मौजूद नहीं है कि जानवर लेके जाएं, वो सफ़र नहीं है। पहले लोग जो है ख़ुद सफ़र करते थे ऊँटों पे, घोड़ों पे, तो साथ साथ दूसरे जानवर भी चले जाते थे। लेकिन अब इन जानवरों का ले जाना मुमकिन नहीं है, तो कम अज़ कम एक थोड़ा सा लिहाज रखते हुए अगर हमने किसी जानवर की कुर्बानी देनी हो तो उसका कम अज़ कम थोड़ा सा लिहाज एहतराम किया जाए। ये नहीं है कि ये हदीयों में आता है, नोट करें, कुर्बानी का जो हम अपने पास कर रहे हैं वो हदीयों नहीं है। हदीयों वो जानवर है जो बाकायदा ज़िबा करने के लिए, जो है वो जानवर को ले जाया जाता है। इसी जानवर को एक और अंदाज से भी ले जाया जाता है कि इसके गले में एक चमड़े का जो है वो एक चमड़े की एक समझ लें रिंग समझ लें, चमड़े का एक जो है वो एक रस्सी सी कह लें वो गले में लटका दी जाती थी। ये इस चीज़ की निशानी होती थी कि ये जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान होना है, थोड़ी सी निशानी लगाई जाती थी। ये कलाइद और हदियुन एक ही जानवर हैं। हाँ, अगर उसके गले में रस्सी डाल दी गई है तो उसे कलादा कहा जाता है, कलादा। और ये जो यानी हदियुन है, ये अगर कलादे के बग़ैर भी जानवर ले जाया जा रहा है तो वो है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया वलल हदिया वलल कलाइदा, कि ये जो हदियुन है और कलाइदुन, जो जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान होने के लिए जा रहे हों, वो हदिये की सूरत में हो या कलाइद की सूरत में हो, उनका भी एहतराम किया जाए, उनका भी जो है वो लिहाज किया जाए। इसी तरह वला आमीन अल बैत अल हराम, इसी तरह जो लोग बैतुल्लाह के लिए नियत करके घर से चल चुके हैं, आमीन आमीन, ये जो है जो लोग इरादा करके कस्त करके बैतुल्लाह के लिए जो है वो निकल चुके हुए हैं, उन लोगों का भी एहतराम किया जाए, उनके बेहरमती ना की जाए। अल्लाह ने पीछे कहा था ना ला तुहिल्लू, तो उससे वला वला का लफ्ज़ आ रहा है कि ना बेहरमती की जाए अल्लाह के शायर की, ना बेहरमती की जाए अश्शुरुल हुरम की, ना बेहरमती की जाए हदी और कलाइद की, और ना बेहरमती की जाए आमीन अल मस्जिद अल हराम की, कि जो लोग मस्जिद हराम के लिए हज के लिए हाजी जा रहे होते हैं उनका एक एहतराम और उनका एक लिहाज होना चाहिए। लेकिन ये एहतराम भी मेरे भाई और मेरी बहन एक इस्लाम के दायरे में रह के होता है। जो लोग आजकल हज के लिए या उम्रे के लिए जा रहे होते हैं, अच्छा अजीब देखा गया है, ख़ास तौर पे अगर किसी छोटे गांव से निकाले जा रहे हैं तो उनके साथ ढोल बजाया जा रहा है और लोग ट्रालियों में बैठ के जो है वो एक जश्न के तौर पर एयरपोर्ट पर जा रहे हैं। कौन जी? हमारा हाजी जो है वो जा रहा है। अच्छा, एक हाजी ने जाना होता है और एक बंदे को छोड़ने के लिए 100 बंदा साथ आया होता है, ये एहतराम नहीं है, ये बिला वजह का तकल्लुफ़ है, एक बिला वजह की चीज़ है जो हमारे सर पे डाली गई। या हाजी जब वापस आ गया तो उसके गले में जो है वो हार डाले जाते हैं फूलों के और पैसों के, और फिर उसको जो है वो एक मुकद्दस बना के दावतें की जाती हैं। इन चीज़ों को अगर हद से ज़्यादा क्रॉस कर दिया जाए ना, तो ये सारी की सारी बिदात और नाजायज़ बन जाती हैं। एक नॉर्मल अगर कोई एक इंसान एक महीना बाहर रहा है दूसरी कंट्री में, चले आ गया है, तो उसका खाना बना दें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक जश्न बनाना कि अब हमारा वालिद, अब हमारा भाई जो है वो हज से आया है और हम लोगों को बुलाएंगे और उनसे जो है वो दुआ करवाएंगे, ये करवाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है इस्लाम में, ऐसा कुछ नहीं है, गुलूव नहीं है। हम जो हैं इन चीज़ों में आगे इतना बढ़ जाते हैं कि असल मकसद भूल गए। भाई हज करके आए हैं, हज करके आए हैं तो कम अज़ कम ये है कि उसके लिए आइंदा गुनाहों से बचें, अल्लाह की अब इबादत में लग जाएं। ये नहीं है कि अब मजमे में लोगों को बताने के लिए आ जाएं कि ये हज है, ये वो हो गया, ये ऐसा हो गया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है बहरहाल
वला आमीन المسجد الحرام, इनका भी बकायदा एहतराम किया जाए। फरमाया यब्तगून फ़ज़लम मिन रब्बिहिम व रिज़वाना, ये जो अल्लाह के घर को जा रहे हैं ये अल्लाह के फ़ज़ल को चाहते हैं, अल्लाह की रज़ा चाहते हैं। फ़ज़लम मिन रब्बिहिम, अपने रब का फ़ज़ल अजर व सवाब लेने के लिए जा रहे हैं। व रिज़वानन, और अल्लाह की रज़ा लेने के लिए जा रहे हैं, लिहाजा इनका एहतराम रखा जाए, लिहाजा इनका एहतराम किया जाए। अब आयत के शुरू से लेके यहाँ तक, आयत के शुरू से लेके यहाँ तक अल्लाह ताला ने एक ही चीज़ का एक लिहाज से आर्डर दिया है कि ए लोगो अल्लाह ताला के अहकामात को, अल्लाह ताला के शायर को, अल्लाह ताला की निशानियों का एहतराम किया जाए, अल्लाह ताला की निशानियों का लिहाज किया जाए। और एहतराम में अल्लाह ताला ने जो तो दिए हैं इन सब को जो है वो पूरा किया जाए। तो अल्लाह ने फरमाया वला, आगे फिर फरमाया व इदा हलल तुम फस्तादो, फरमाया ए लोगो जब एहराम तुम खोल लेते हो, एहराम तुम खोल लेते हो तो अब तुम्हें शिकार करने की इजाज़त मिल गई है, अब तुम्हें शिकार करने की इजाज़त मिल गई है। वइज़ा हललतुम फस्तादू, अब तुम जब एहराम खोल दिया, एहराम पूरा कर लिया, अब अगर कोई शिकार करना है तो कर सकते हो। यहाँ पे एक बात समझ लीजिए कि एहराम की हालत में शिकार करना जायज़ नहीं है, लेकिन अगर आपके लिए या मेरे एहराम या जो इंसान एहराम की हालत में है उसका, उसके लिए नहीं, बस जर्नल किसी ने शिकार किया और वो शिकार करके किसी एहराम वाले को भी खिला देता है तो इसमें मना नहीं है। मिसाल के तौर पे एहराम वाला जो है वो सी फूड खा सकता है क्योंकि सी फूड वो शिकार करके लाया गया है, अब वो इसके लिए नहीं लाया गया, ये तो उसको बाज़ार से ख़रीद के लाया है ना, तो ये खा सकता है। लेकिन अगर एहराम वाला ख़ुद अगर कहीं से शिकार करे सी फूड को, या इसी तरह करके कोई और चीज़ें जो एक यानी जो एक ये ज़मीनी जानवर हैं, हिरन है इस तरह है, उनका शिकार करे तो वो जायज़ नहीं है। लेकिन अगर कहीं किसी और ने किसी तरह से किया हो, अब वो अगर दिया जाता है एहराम वाले को तो उसके खाने में कोई हर्ज नहीं होता है। आगे अल्लाह ने फरमाया वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम अन तअतदू। अल्लाहु अकबर, ये एक बहुत बड़ा इंसाफ है इस्लाम का, बहुत बड़ा इंसाफ है। अल्लाह ने फरमाया वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन, ए लोगो किसी कौम की दुश्मनी, किसी कौम के साथ जो है वो तुम्हारी जो है वो दुश्मनी लोगों के साथ है, और उन लोगों की दुश्मनी की वजह से, उन लोगों की दुश्मनी की वजह से तुम जो है इस तरफ ना आ जाओ कि किसी दुश्मनी तुम्हें इस बात पे आमादा कर दे कि अनसद्दुक मानिल मस्जिद हराम यंतअतदू, कि उन्होंने दुश्मनी में आके तुम्हें मस्जिद हराम से रोका है, यानी गोया कि तुम्हारे ऊपर किसी ने ज़्यादती की है और उस ज़्यादती के बदले में तुम ज़्यादती कर दो, ये जायज़ नहीं है। वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन, और किसी कौम की ऐसी दुश्मनी कि जिस कौम ने सद्दूकुम तुम्हें मना कर दिया अल्लाह के घर मस्जिद हराम से, ये वाली दुश्मनी तुम्हें इस काम के इजाज़त नहीं है कि अनतअतदू, के तुम ज़्यादती करो। देखें अल्लाह के घर से रुकना कितना बड़ा जुर्म है कि किसी मुसलमान को अल्लाह के घर से रोक दिया जाए, नहीं जा सकते हो तुम मस्जिद में, नहीं जा सकते हो। क्या इंसान इस दुश्मनी की बुनियाद पे किसी पे ज़्यादती कर सकता है? आजकल हम अपने छोटे छोटे मकसद नहीं ना पूरे होते हैं तो उनकी बुनियाद पे भी दूसरों पे ज़्यादतियाँ कर देते हैं, दूसरों की इज्जतें, दूसरों के ऊपर कोई लिहाज नहीं करते। अल्लाह ने फरमाया इतना बड़ा गुनाह मुकाबले में कर रहा है, इतना बड़ा गुनाह कर रहा है कि तुम्हें मस्जिद हराम से रोक रहे हैं,
तो इसके बदले में भी तुम्हें इजाज़त नहीं है कि तुम ज़्यादती करो। यानी नतीजतन एक उसूल दे दिया, किसी के गुनाह की बदले में, किसी के गुनाह के बदले में गुनाह करना जायज़ नहीं होता है। एक कायदा रख ले, गुनाह के बदले में गुनाह करना जायज़ नहीं होता है, या गुनाह को गुनाह से ख़त्म करना जायज़ नहीं होता है। इंसान कहे कि मेरे भी तो उन्होंने इतनी ज़्यादती कर दी है ना, मैंने उनके ऊपर ज़्यादती कर दी तो क्या फ़र्क पड़ता है? नहीं, इसकी अमली सूरतें कुछ और आमाल में ऐसी भी होती हैं, अल्लाह ताला माफ़ी दे। ये बात ज़िमनन आ गई, अगर इसका मौजू से ताल्लुक़ नहीं है, एक बात जहन में आ गई तो सिर्फ बता देना चाहता हूँ कि आजकल हमारे माशरे में एक बहुत बड़ी जो है वो गलत काम है कि मुसलमान होकर भी कुछ लोग दूसरों पे जादू करते हैं अपने मकासद हासिल करने के लिए, और ख़ास तौर पे औरतें कोशिश होती हैं उनकी किसी न किसी तरह से फलानी औरतें फलाने बंदे हमसे आगे ना बढ़ जाएं, उनको हसद की निगाहों से देखा जाएगा, उनके ऊपर जादू टूने करने की कोशिश की जाएगी। और फिर इसके ऊपर जुर्म ये होता है कि इस जादू को जादू के ज़रिए तोड़ा जाता है, जादू को जादू के ज़रिए तोड़ा जाता है। आगे वाले इलाज करवाने के लिए जाते हैं तो वो जिसके पास इलाज करवाने के लिए जाते हैं वो फिर आगे जो है ऐसे ऐसे आमाल करता है कि लोग समझ रहे होते हैं वो रूहानी इलम है। वो उनसे कहेगा फलाने जानवर का गोश्त लेके आना है, फलां कलर का जो काले रंग का बकरा होगा ना उसका गोश्त होना चाहिए, फलां जो ब्लैक कलर का मुर्गा होगा ना वो होना चाहिए, फलां फलां वो लेके आना है और उसको फलां फलां करके वहाँ पे फेंकना है। अब ये जादू है और ये हराम है। जादू को जादू के ज़रिए तोड़ना ये इस्लाम में कतअन जायज़ नहीं है। एक उसूल दे दिया है ऐ ईमान वालों कि अगर कोई इंसान जुर्म कर रहा है तो जुर्म के बदले में जुर्म नहीं है। वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन, और किसी कौम की दुश्मनी जिस कौम ने तुम्हें अल्लाह के घर से रोका हुआ है, किसी कौम की दुश्मनी जिसने अल्लाह के घर से तुम्हें रोका है, इस दुश्मनी में आके तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है कि अंतातदु, कि तुम ज़्यादती करो। अल्लाह ने फरमाया कानून ये है وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، تَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ۔ قانون یہ ہے کہ تعاون کرو، ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے نیکی اور تقوی میں، نیکی میں اور تقوی میں، नेकी के काम करने में، गुनाह से बचने में، अल्लाह से डरने में। अच्छा, बिर और तकवा दो लफ्ज़ बोले गए। बिर और तकवा, बिर का माना है नेकी और तकवा का माना है गुनाह से बचना، अल्लाह ताला से डरना। तो इन दो लफ्ज़ बोले गए कि गुनाह से बचने के लिए और नेकी में काम करने के लिए एक दूसरे से तआवुन करो। और फिर इसी को और अंदाज से इसका मनफी साइड भी बता दी، वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान، और मत मदद करो एक दूसरे की अलल इस्मि गुनाह पर या दुश्मनी पे، किसी की मदद या हेल्प नहीं करनी है। अच्छा, इस्लाम ने ना एक कानून हमें दिया है कि अद्दालु अल खैरी कफाइलिही، जो इंसान किसी भलाई में आने का सबब बनता है، जो इंसान किसी भलाई में किसी को लेके आता है ना तो इस लाने वाले को भी उतना ही अजर मिल रहा है जितना करने वालों को मिल रहा है। आज आप दर्स सुन रहे हैं، कल आप 10 बंदों को और को लेके आ जाते हैं، भाई ये सुनो، ये देखो، इधर आओ، इस चैनल को देखो۔ जो अच्छी चीज़ है जब आप लेके आते हैं तो फरमाया इस पे लाने वाले को भी उतना ही अजर मिल रहा है जितना के उस करने वाले को अजर मिल रहा होता है۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، इसमें तावन करना है، लेकिन जहाँ गुनाह हो रहा हो वहाँ तावन नहीं करना۔ मैं अब लोगों को कुछ चीज़ें बता दूँ۔ मुझे कुछ लोग जो कुछ उलमा के हल्के में होते हैं،
कुछ लोग समझते हैं कि मुझे कंप्यूटर वगैरह जो है वो करना आता है, उसका काम ये है कुछ फलां, तो कुछ लोग जो है वो मशवरा लेते हैं कि हमें कौन सा कंप्यूटर लेना चाहिए, क्या करना चाहिए, कौन सा मोबाइल लेना चाहिए। मैं ज़िंदगी में एक चीज़ मैंने कोशिश की है कि मैं किसी को मोबाइल फ़ोन नहीं लेके देता हूँ, मैं किसी अनजान बंदे को कंप्यूटर लैपटॉप नहीं लेके देता हूँ। क्यों? मैं कहता हूँ अगर इस बंदे ने, अब चूंकि बंदे की शख्सियत से पता होता है कि ये नौजवान जो मोबाइल ले रहा है इसको कोई ज़रूरत नहीं है इस तरह के मोबाइल की कि इसके सामने जो है वो एक एलसीडी वाला बड़ा मोबाइल होना चाहिए, लेकिन मुझे अंदाज़ा है कि ये बंदा इस पे जाके गाने सुनेगा, इस पे जाके गलत चीज़ें देखेगा, तो कहीं मैं भी उसके गुनाह में शामिल ना हो जाऊँ। ये मैं आप लोगों को एक ट्रिक बता रहा हूँ कि हम अपने बच्चों को, अपने बहन भाइयों को गिफ्ट ला के देते हैं। इस गिफ्ट में हम ये कोई माइंड में नहीं रखते हैं कि मेरे इस गिफ्ट की वजह से कहीं ये गलत कामों में तो नहीं पड़ेगा। ऐसे बच्चों को, ऐसे रिश्तेदारों को जो मुतालबा करते हैं हमें फलाना वाला बड़ा मोबाइल ला के भेजो, वो इतने बड़े कैमरे वाला होना चाहिए, वो इतनी बड़ी फलां चीज़ वाला होना चाहिए, और हम समझते हैं क्या है, खैर है, खैर क्या बात है, ठीक है यार थोड़े से पैसे बनते ही हैं ना, लेके दे देते हैं, क्या हर्ज है। ये पहलू कभी सोचा ही नहीं है, इस पॉइंट की तरफ कभी जेन गया ही नहीं है कि भाई ये अगर इसको मैंने लेके, अगर ज्यादा तरस है ना, ज्यादा उससे लगाव है, तो हम उसकी वैसे डायरेक्ट पैसों में मदद कर दें, डायरेक्ट कह दें भाई आपको इतने पैसे दे देता हूँ, आप जो उससे खाना खाओ जो मर्जी करो, आपको मैं इस अंदाज से मदद कर देता हूँ, लेकिन एक ऐसी चीज़ में लेके दे रहा हूँ जिस पे जो है वो जहन में रखना चाहिए, मुझे और आपको जहन में ये बात रखनी चाहिए। मेरे और आप लोगों के साथ बहुत से ऐसे मामलात पेश आते होंगे, अपनी औलाद को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को ये मोबाइल फ़ोन, ये कंप्यूटर्स, ये लैपटॉप, ये गेम की फलां चीज़ें, ये सोच के जाएं कि इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र जो जो उसने गलत काम करने हैं उसमें हमारा भी हिस्सा बराबर का डालना है। और हमेशा याद रखें कि अपने नेकी का अकाउंट तो खोल लें, लेकिन अपने गुनाहों का अकाउंट ना खोलें कि गुनाह दूसरे कर रहे हैं और जुर्म आपको भी हो रहा है। हैरानगी की बात है, बहुत से लोगों को फ़ोन करते हैं तो आगे से म्यूज़िक की आवाज़ चल रही होती है, एक ऐसा गुनाह जिसकी उसको कोई लज्जत खुद नहीं आ रही है, खुद कोई लज्जत नहीं आ रही, उल्टा वो वाला टून सुनाने के लिए उसको पैसे देने पड़ रहे होते हैं, कुछ ना कुछ पैसे उसके कट रहे होते हैं, लेकिन वो टून लगाई हुई है जिसका उसे खुद कोई लज्जत नहीं, ये नहीं पता कि दूसरे सुन रहे हैं तो उसका गुनाह भी मेरे नामा अमाल में लिखा जा रहा है। इसलिए याद रखें, याद रखें कि इन चीज़ों में तआवनु अल बिर्रि व तक्वा वला तआवनु अल इस्मि व उदवान का सिर्फ ये माना नहीं है कि नमाज की तरफ लेके आओ और जो है इसमें सब चीज़ें आती हैं, तआवनु अल बिर्रि व तक्वा वला तआवनु अल इस्मि व उदवान, छोटी से छोटी चीज़ लेके बड़ी से बड़ी तक, कोशिश करें कि किसी भी चीज़ में, किसी भी छोटे से छोटे पहलू में भी किसी के गुनाह का जरिया मैं ना बन जाऊं, किसी के गुनाह का जरिया मैं ना बन जाऊं। इसलिए इस बात को माइंड में रख के काम करना है, रिश्तेदारों में गिफ्ट देते वक्त ख्याल रखना है। अभी ईद आएगी, बहुत से लोग गिफ्ट मांगेंगे, उन गिफ्टों पे ख्याल करना है कि ऐसी नई चीज़ें दी जाएं जो आगे वाला बैठ के तन्हाई में, याद रखें कि अल्लाह ताला तो देख रहा है ना, अल्लाह ताला, हाँ अगर एक इंसान ज़ाहिरन आप उस पर एतमाद करते हैं, अल्लाह ने हमें ज़ाहिर का मुकल्लफ बनाया है, अगर किसी ज़ाहिर पे ग़ालिब गुमान है इसके बारे में कि ये नमाजी है, अच्छा है, इसको जो है कोई फ़ायदा होगा, अगर कोई ऐसी पोजीशन है तो आप दे सकते हैं, अगर फिर भी वो बुरे काम कर रहा होगा तो आप उसमें ज़िम्मेदार नहीं, क्योंकि आपने इस नज़र से सोचा है, कम अज़ कम एहतियाती कदम उठाया है। अब कोई इंसान जो है किसी को छुरी चाकू बेच रहा है तो वो आगे वाला जाके उस छुरी चाकू से कत्ल कर देता है, तो इस बेचने वाला को तो कोई गुनाह नहीं है ना, क्योंकि उसने गालिब गुमान इसलिए दिया है कि इसने जाके इसे फल काटना है, इससे जाके इसने सब्जी काटनी है, और उसका गालिब इस्तेमाल वो है।
अब उसमें अगर कोई जाके वो गलत इस्तेमाल कर लेता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन जिस चीज़ में अगलबियत इस्तेमाल गलत हो सकता हो, गालिब चीज़ उसका इस्तेमाल हो सकता हो, फुकहा ने अपनी किताबों में एक बहस लिखी है कि ऐसे शख्स को अंगूर ना बेचें, ऐसे शख्स को अंगूर ना बेचें जिसने अंगूरों से जाके शराब बनानी हो। है तो अंगूर फल ही, उस दौर में होता था कि ये शराब जो बनती थी वो अंगूरों से, गंदम से, जौ से, मक्की से बनाई जाती थी। तो हमारा ऐसे शख्स को ना बेचो जिसने जो जाके शराब बनाता है। तो इसलिए वल्लाह आलम लिहाज है हर छोटी से छोटी चीज़ में और बड़ी से बड़ी चीज़ में लिहाज रखें। तआवनु अल-बिर्रि वत्तक्वा वला तआवनु अल-इस्मि वल-उद्वान। इस तरह के बहुत सारी चीज़ें और हैं, कपड़ों में हैं, जूतियों में हैं और चीज़ों में हैं। इंसान ख्याल कर सकता है कि मैं किसी की कहाँ पर मदद कर रहा हूँ। आगे अल्लाह ने फरमाया वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इकाब। अल्लाह ताला ने ऑर्डर दे के फरमाया वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इकाब। अब ये ऑर्डर देने के बाद अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा अलीमुन हकीम यहकुमा युरीद। हम पीछे चलते हुए देखे आ रहे हैं जहाँ भी अल्लाह ताला ऑर्डर देता है ना वहाँ पे आखिर में कहता है अलीम है, हकीम है, जानने वाला है, समझदार है, हर चीज़ पर कादिर है। यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया लोगो, अल्लाह ने जो जब अपनी हुर्मत की बातें आई हैं ना, जब किसी की चीज़ के तकद्दस की बात आई है तो फरमाया कि अगर नहीं करोगे तो याद रख लो कि अल्लाह ताला शदीदुल इकाब है, अल्लाह ताला सख्त सज़ा देने वाला है, शदीदुल इकाब है। अल्लाह ताला अगर गफूरुर रहीम भी है तो अल्लाह ताला शदीदुल इकाब भी है। अब ज़रा इस आगे जाने से पहले यहाँ तक की आयात का खुलासा ज़हन में रख लीजिए। आयत सूरत माईदा स्टार्ट होती है तो हुक्म है कि ए ईमान वालों अहदो पैमान को पूरा करो और तुम्हारे लिए हलाल कर दिए गए हैं चार पाँव वाले जानवर, हाँ शिकार की इहराम की हालत में तुम शिकार नहीं कर सकते हो। और फरमाया कि ए ईमान वालों जो अल्लाह ताला की हुर्मत वाली चीज़ें हैं जिसमें अहकामात हैं या जिसमें जो है वो अल्लाह ताला के जगह हैं, शायर हैं या औकात हैं, उनका एहतराम करो। और फिर फरमाया किसी की दुश्मनी तुम्हें बुरे काम पे ना उभार दे। और फिर फरमाया तआवुन करो, हेल्प करो एक दूसरे की नेकी और तकवे में, और मत किसी की हेल्प करो बुराई में और गुनाह में। वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इकाब। अब अगली चीज़ चलती है और इसको गौर से पढ़ना है। अल्लाह ने फरमाया हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु। अल्लाह ने फरमाया हुर्रिमत हराम कर दिया गया है तुम्हारे ऊपर, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, मर्द है, औरत है, जो भी है, हराम कर दी गया तुम्हारे ऊपर। नंबर एक अल मैततु मुर्दार, मुर्दार चीज़ तुम्हारे ऊपर हराम कर दी गई। अब वो मुर्दार खा हलाल चीज़ ही क्यों ना हो, मसलन एक एक गाय थी, बकरी थी, कोई हलाल चीज़ थी लेकिन मर गई, फौत हो गई, अब वो तुम्हारे ऊपर हराम कर दी गई है, वो तुम्हारे ऊपर हराम कर दी गई है। किसी भी चीज़ चाहे हलाल चीज़ ही क्यों ना मुर्दार हो जाए, सिवाय सिवाय जो इंसान ये यानी जो दरियाई जानवर होते हैं जैसे फ़िश वग़ैरह है, इंशाल्लाह ताला बहुत सी चीज़ें हैं मैं इंशाल्लाह बाद में बताऊँगा, लेकिन अभी सिर्फ मैं यहाँ पे बात करना हूँ। आयत का तर्जमा पूरा कर लीजिए, जो भी इसके बारे में सवालात हो गए इंशाल्लाह ताला सब के जवाब आ जाएंगे। लेकिन नोट कीजिए मुर्दार जो है वो हराम है, लेकिन जो दरियाई जानवर है, जो पानी वाला जानवर है जैसे फ़िश है, फ़िश की बहुत सारी किस्में हैं, ये मुर्दार भी हलाल होता है क्योंकि इसको निकाल के ज़िबा नहीं किया जाता। ये पानी से निकाल के ये थोड़ी देर बाद खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाता है, उसकी जान चली जाती है, तो ये अपनी इस हालत में भी हलाल है, ये इस हालत में भी हलाल है। और एक और जानवर है छोटा सा जो जराद बोला गया है, एक मकड़ी की तरह का एक बड़ा सा जराद होता है, वो भी अगर इसी तरह जो है वो यानी मिल जाए तो वो भी जो है वो हलाल होता है, उसको भी ज़िबा नहीं किया जाता है, उसको भी
पकड़ के ही खा लिया जाता है। छोटा सा मकड़ी की तरह का एक जराद होता है, उसको अरबी में जराद बोलते हैं। हम पता नहीं अपनी लैंग्वेज में उसके लिए अरब क्या उसके लिए बोला जाता है। ये दो चीज़ों के अलावा बाकी हर चीज़ जो भी मर जाए वो तुम्हारे ऊपर हराम कर दी गई है, मुर्दार से। अब अगर मुर्दार हो गया है जानवर तो उसका मुर्दार खाना हराम है। यहाँ पे नोट करें, खाना हराम है, लेकिन मुर्दार की हड्डियों से, मुर्दार के चमड़े से अगर कोई फ़ायदा उठा लिया जाता है, तो अगर मुर्दार का चमड़ा उतार के ऐसा मुर्दार जो कि हलाल है, गाय है, भैंस है, ये है, जो मुर्दार हलाल होते हैं, जो मुर्दार हलाल होते हैं, इन मुर्दार का अगर चमड़ा उतार दिया जाता है, उसको रंग दिया जाता है, तो वो जो है वो यानी हलाल हो जाता है, यानी उस चमड़े का इस्तेमाल जायज़ होता है। इस्तेमाल वो न, ये नहीं होता है कि अब उसको काट काट के खाना है, उसको उसका जो है वो कोई कपड़ों में बनाया जा सकता है, उसकी जूती में बनाई जा सकती है, तो ये जो है ये हलाल होता है, यानी उसका इस्तेमाल वो पाक होता है। अच्छा, यहाँ पे ये भी समझ लें कि इस्लाम में दो कैटेगरीज अलग अलग हैं। हलाल और हराम की कैटेगरी अलग है और पाक और नापाक की कैटेगरी अलग है। कुछ चीज़ें हराम हैं लेकिन वो नापाक नहीं है। बिल्ली हराम है लेकिन बिल्ली नापाक नहीं है। गधा हराम है लेकिन गधा नापाक नहीं है। दो चीज़ें अलग अलग हैं। यहाँ अभी हम बात कर रहे हैं हराम और हलाल की, पाक और नापाक की नहीं है। मुर्दार का अगर चमड़ा उतार के रंग लिया जाता है तो वो पाक हो जाता है, हलाल नहीं होता है, पाक होता है। अगर उसकी हड्डियां निकाल के इस्तेमाल कर ली जाती हैं तो वो पाक होती हैं। उनको हड्डियों से अगर कोई चीज़ बना ली जाए, कोई चीज़ बन जाए, तो उसको जो है वो ये नहीं होगा कि अब वो हलाल खाने के लिए हो गई हैं, उनको किसी और चीज़ में, एटम में इस्तेमाल हो जाए, तो उसको हम ये नहीं कह सकते कि अब ये जो है ये नजायज़ हो गया है। बहरहाल मुर्दार के ऊपर बात चल रही थी। आगे अल्लाह ने दूसरी चीज़ फरमाई, हुर्रिमत अलैकुल मैतातु वद्दमु, इसी तरह खून और ब्लड, खून जो है ये तो भी तुम्हारे ऊपर हराम है, खून भी तुम्हारे ऊपर जो है वो हराम है। अब ये खून कौन सा खून? किसी चीज़ का भी खून, किसी भी चीज़ का, चाहे हलाल है जानवर, चाहे हराम है, चाहे इंसान का खून है, किसी का खून है, अदम जर्नल बात बोल दी गई, वो भी हराम है, उसको नहीं खा सकते हो। नापाक नहीं बोला गया यहाँ पे, दोबारा बता रहा हूँ, यह बातें चल रही हैं हराम होने की। ये नहीं है कि जो चीज़ हराम है वो नापाक ही है और इंसान कहे कि खून जो है वो नापाक हो गया है, ये नहीं है। ये है उसके हराम होने की बात, और यहाँ से वो खून मुराद है जैसे कि आगे सूरत अनाम में जाके इसकी बकायदा एक कैद आ गई। एक बात समझ लें, अल-क़ुरआन युफस्सिर बाज़हु बाज़ा, क़ुरआन एक जगह पे कोई चीज़ बयान कर दे तो दूसरी जगह पे अगर उसकी थोड़ी सी तफसील आ जाए तो उन दो चीज़ों को एक साथ मिला के समझा जाता है। ये नहीं है कि आप वजाहत को छोड़ दें और सिर्फ और सिर्फ पकड़ें। मसलन वहाँ पे लफ्ज़ मौजूद है वह दमम मसफूहन और दमम मसफूहन, कि वो वाला ब्लड, वो वाला खून जो जानवर को ज़िबा करते वक्त उसके गले से निकलता है, वो वाला ब्लड हराम है। हाँ, इसके अलावा अगर हम कहीं से गोश्त लेके आते हैं और उसके साथ जो है वो ब्लड लगा होता है थोड़ा बहुत, अब उसको बर्तनों में धो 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 के थोड़ा सा बिना अंदर रह जाए, अगर कहीं रह गया तो वो नाजायज़ हो जाएगा, कहीं हराम ना खा लें, ऐसा कुछ नहीं है। एक मैं मिसाल दे के कहता हूँ कि अगर जानवर हलाल को ज़िबा करने के बाद, उसका गोश्त काटने के बाद डायरेक्ट आपने उसको हांडी में डाल दिया, कोई नहीं धोया है, डायरेक्ट उसमें हांडी में डाल दिया, तो तब भी हलाल होगा, जायज़ होगा, कोई नाजायज़ काम नहीं है। हाँ, हम अपनी तसल्ली के लिए जब गोश्त लाते हैं तो उसको बाकायदा धो लेते हैं पानी से, और इस धोने में बाज़ ख़वातीन से सुना गया कि वो बोटियों के अंदर से कोशिश करती हैं कि कहीं ब्लड ना निकल रह जाए, तो वो क्योंकि हराम है, तो हम हलाल के साथ हराम कैसे खा जाएं? कतरा कतरे का, ज़र्रे का ज़र्रा भी अंदर रह गया
तो वह तो हमारे लिए हराम हो जाएगा, तो ये हमारे बस में नहीं है। तो जो चीज़ हराम है वह दमम मसफूहन है, वो वाला ब्लड जो कि ज़िबा करते वक्त फुहारे के साथ तेज़ी के साथ निकलता है उसको हराम किया गया है। ना ये है कि गोश्त के साथ लगा हुआ जो थोड़ा बहुत ब्लड या खून होता है गोश्त के साथ वो हराम नहीं है, इसको प्लीज़ समझना ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने वो चीज़ें की हैं क्योंकि कुरान मजीद ने ख़ुद इसकी वजाहत की है, औ दमम मसफूहन औ लहम खिंजीरिन फइन्नहु रिज्सुन, आगे आ जाएगा। तो यहाँ दम से मुराद दमन मसफूहन है, दूसरी चीज़ हराम है। तीसरी चीज़ वलहमुल खिंजीर हुर्रिमत अलैकुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीर, और खिंजीर का गोश्त, खिंजीर का गोश्त, खिंजीर का गोश्त जो है ये हराम है। खिंजीर क्या है? खिंजीर क्या है? एक खबीस जानवर है, एक बुरा जानवर है, हमें पता है इसके जो है वो इंसानी इंसान के ऊपर कितने बुरे असरात हैं, इंसान जो है वो यानी जो भी है, और एक बेहया और इस अंतरा का ये जानवर है, और इंसान की तबीयत है कि इंसान जैसी चीज़ें खाता है ना उसके अंदर वैसी चीज़ें पैदा हो जाती हैं। इस खिंजीर के गोश्त में एक बेहयाई और एक बेशर्मी इस जानवर में इंतहाई ज़्यादा है, और इसको जो लोग खाते हैं उनके अंदर भी वो चीज़ बहुत पैदा होती है। तो अल्लाह ने फरमाया व लहमुल खिंजीर तुम्हारे ऊपर हराम है। आप कोई कहते हैं जी अल्लाह ने जब खिंजीर को हराम ही करना था तो पैदा क्यों किया? अल्लाह ताला ने जब खिंजीर को हराम ही करना था तो पैदा क्यों किया? अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जब जन्नत में रखना ही था तो वह दरख्त क्यों बनाया? अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में वो दरख्त कौन सा बना के दिया था जिससे कहा था नहीं खाना है? तो भाई अल्लाह ने हर एक के लिए आजमाइश रखी है। मेरे और आपके लिए अगर ये चीज़ें ना होती तो हमारा इम्तिहान कहाँ से होता? अगर सारी चीज़ें ही पूरी की पूरी बराबर करके सीधी करके रख दी जाएँ तो मेरे और आपको कहाँ आजमाया जाएगा? कौन मानता है अल्लाह को और कौन नहीं मानता है अल्लाह ताला को? इसलिए तीसरी चीज़ हराम है। और खिंजीर जो है ये नजसुल आइन है। नजसुल आइन का मतलब कि ये अगर यानी इसका चमड़ा, इसकी हड्डी, इसका गोश्त, इसकी हर चीज़ नापाक है, नापाक गलीज नापाक में आता है, हर तरह से नापाक है, गंदगी है इसका गोश्त, इसके हर चीज़। वो फरमाया व लहमुल खिंजीर ये तुम्हारे ऊपर हराम की गई है। ये कितनी चीज़ें हैं? मैता एक, दमन दो, और लहम खिंजीर व लहम खिंजीर तीन चीज़ें, ये जो है वो हराम है। अगर खिंजीर से लग कर पानी जो है कोई कतरा इंसान के जिस्म पे लग जाता है या कपड़े पे छींटे पड़ जाते हैं तो वो कपड़ा, वो जिस्म जो है वो नापाक वो जगह हो जाती है, उस जगह को धोना पड़ेगा। आगे अल्लाह ने फरमाया वमा ओहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, वमा ओहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, इसी तरह वो चीज़ भी हराम है, वो चीज़ भी हराम है। ओहिल्ला, ओहिल्ला का वैसे माना होता है ना पुकारना, पुकारा जाना, पुकारना किसी चीज़ का, तो पुकारा जाना पुकारना ये होता है कि वो चीज़ पुकारी जाए लिगैरिल्लाहि बिही, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए पुकारा जाए, यानी उसका नाम, उसके नाम पे उसे दिया जाए। आप चाहे बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के ही ज़िबा क्यों ना कर रहे हों, लेकिन नियत ये है कि ये हम फलाने बुज़ुर्ग से उसके क़ुरब हासिल करने के लिए, उसको खुश करने के लिए कि वो हमारे इस काम से खुश हो जाएगा और फिर वो हमारी आगे सिफारिश करेगा या हमारा काम कर देगा। अगर कोई इस तरह के जानवर, इस तरह का खाना, इस तरह की कोई चीज़ भी, अब इसमें जो है वो सिर्फ जानवर नहीं, ओहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, चाहे वो बिस्किट है, चाहे वो रोटी है, चाहे वो पानी है, चाहे वो दूध है, चाहे वो कोई भी चीज़ है जो अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पे दी जाती है, वो भी हराम है। अल्लाह ताला
इससे महफूज फरमाए। लोग जो हैं कहते हैं हर महीने के जो 11 तारीख होती है, ये जो इस्लामी महीने हैं, उसमें हमें एक पीराने पीर बनाया हुआ है, और वो पीराने पीर कौन है? शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी हैं। अल्लाह ताला उन पे रहमत नाजिल फरमाए, अल्लाह ताला उनकी कब्र पे करोड़ों लाखों इनामात फरमाए। अल्लाह के नेक बंदे और अलिया में से गुज़रने वाले हैं। उनकी किताब गुनियतु तालिबीन मौजूद है, बाकायदा लिखी हुई है कि क्या काम करने हैं और क्या काम नहीं करने हैं। अफसोस है कि उस किताब में कहीं नहीं लिखा हुआ कि ग्यारहवें हर महीने की 11 तारीख को मेरे नाम पे कुछ देना है। और लोगों ने क्या बना लिया है कि अगर हम उसके नाम पे देंगे तो हमारे लिए जो है वो हमारी चीज़ों में बरकत रहेगी, और अगर हमने नहीं दिया तो हमारे पर मुसीबत आ जाएगी। अच्छा, दलीलें क्या बनाई हुई हैं? दलीलें वो जी, एक 11 साल तक एक बेड़ा जो है वो पानी में डूब गया था, किसी की बारात जा रही थी, और फिर उस माई ने जो है 11 साल बाद या कितने साल बाद जो है जब 11वीं शरीफ दी थी, 11वीं शरीफ, तो उस पे जो है वो 11 साल या पता नहीं 20 साल का डूबा हुआ बेड़ा जो है वो यानी दरिया से बाहर निकल आया था। तो ये दलील है इस बात की कि 11वीं शरीफ देनी चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है इस्लाम में, ना अल्लाह के नबी सल्लम की तरफ से है, ना अल्लाह के नबी सल्लम के सहाबा की तरफ से है। अगर कोई इंसान इस नीयत से देता है कि मैं इसको शेख अब्दुल क़ादर जिलानी के नाम पे दे रहा हूँ, अगरचे ज़िबा करते वक्त अल्लाह का नाम ही क्यों नहीं ले रहा, पकाते वक्त उसको हलाल तरीके से क्यों नहीं पकाया है, लेकिन इरादतन ये है पुकारा जाए जिस पर अल्लाह के अलावा किसी और के लिए, यानी किसी और के लिए दिया जाए, तो वो जो है वो चीज़ भी हराम है, हराम है। और अगर कहें कि हम दे अल्लाह के लिए दे रहे हैं, दे अल्लाह के लिए दे रहे हैं, बस इसका सवाब जो है वो शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को चला जाए, तो ये बिदअत होगी। ये बिदअत होगी कि इस तारीख को फिक्स करके आप क्यों कर रहे हैं, ये बिदअत होगी, और बिदअत भी ज़लालत है और गुमराह है। और अगर उनके नाम पे दिया जा रहा है कि इससे हमारी वो सफारिश करेंगे, इससे हमारी वो सफारिश करेंगे अल्लाह ताला के हाँ, तो ये मेरे भाई फिर हराम होगा। उस चीज़ का खाना हराम है, उस चीज़ का लेना भी नाजायज़ है। अगर कोई ऐसा दे देता है तो बचें, उनको समझाएं कि ये चीज़ जायज़ नहीं है। अल्लाह के लिए कोई दुश्मनी नहीं है, कोई फ़िरका वारियत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अल्लाह के लिए इस चीज़ से बच जाएं, अल्लाह के लिए इस चीज़ से दूर हो जाएं। अच्छा, दलीलें भी अजीब व गरीब तरह की बनाई हुई। किसी ने से पूछा कि ये 11वीं शरीफ इसका कहाँ से दलील ली है? कहने लगा कुरान में दलील मौजूद है। कहने लगा कहाँ पे है? कहने लगा सूरत इखलास में मौजूद है। अच्छा जी, सूरत इखलास में कहाँ पे 11वीं की दलील है? कहने लगा कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन। कुफुवन, वन जो है ये इंग्लिश में एक को कहते हैं, कुफुवन अहद, और अहद अरबी में एक को कहते हैं। तो जब एक और एक बराबर हो गया तो 11 हो गए, तो 11वीं शरीफ साबित हो गई। अल्लाह ताला माफ़ी दे कि दलाइल बनाने में और जाहिल लोगों को और जाहिल लोग बनने में यहाँ पे कोई उसमें फ़र्क नहीं कि हम कहाँ से दलील ले रहे हैं। इस तरह के अटकल पच्चू लगा के आवाम जो है वो बिल्कुल अंधे हुए होते हैं। कि याद रख लें कि वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह भी, अल्लाह के अलावा किसी के लिए, किसी नबी के लिए, किसी बुज़ुर्ग के लिए, किसी और के लिए, अल्लाह के अलावा अगर कुछ भी दिया जाएगा जिसमें क़ुर्बत मकसद हो, जिसमें नज़दीकी मकसद हो, जिसमें उसकी खुशनूदी चाहिए होगी, अगर ये मकसद होगा तो वो चीज़ हराम हो जाएगी। सिर्फ़ अल्लाह की एक वाहिद ज़ात है जिसके लिए हम सदका दे सकते हैं, जिसके नाम पे हम जो है अपनी खैरात, अपनी ज़कात, अपना माल, अपना खाना सब कुछ दे सकते हैं,
वो सिर्फ अल्लाह है। जहाँ पे मांगने वाला आपके सिग्नल पे खड़े होके और आपकी खिड़की जो आपको दबा के गाड़ी में बैठे कहता है पंच तन पाक के नाम पे दे दो, नबी के नाम पे दे दो। याद रख लें, अगर कोई ऐसा कहे तो थोड़ा सा अगर उसको नसीहत कर सकते हैं कि भाई मांगना है तो अल्लाह के नाम पे मांग, कम से कम ये गलत काम तो ना कर। ये मांगने वाले जो सिग्नलों पे खड़े होके, जो रोड़ों पे खड़े होके मांग रहे होते हैं, नबी के वास्ते दे दो, अल्लाह के पंच तन पाक के वास्ते दे दो, ये सब गुनाह है, ये सब हराम है। इसलिए दिया जाए, किसी को देना है तो अल्लाह के नाम पे दो। जब वो अली के नाम पे मांगे, जब वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे भी मांग ले तो तब भी देना जायज़ नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूद और इलाह नहीं हैं, इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। और ये इबादत होती है जब हम किसी के नाम पे देते हैं, ये एक इबादत की कैटागरी है कि अपना माल हम किसकी खुशनूदी के लिए दे रहे हैं, किसकी खुशी, किससे जो है वो क़ुर्ब हासिल करना और नज़दीकी लेना चाहते हैं, तो वो उस ज़ात के जिसके लिए दिया जाता है वो ये चीज़ सिर्फ अल्लाह की है, ये सिर्फ अल्लाह ताला की है। इसलिए कहीं भी खड़े होकर कोई भी आपसे मांग ले अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पे, तो उसको अगर देना है तो उसको ये कह कर दो कि ये सिर्फ अल्लाह के नाम पे तुझे दे रहा हूँ, किसी और के नाम पे नहीं, या फिर गैरुल्लाह के नाम पे देना ही नहीं है, ना दें ये बेहतर है। अगर समझा नहीं सकते हैं तो गैरुल्लाह के नाम पे ना दें, अगर समझा नहीं सकते हैं या अपनी बात नहीं पहुंचा सकते हैं तो गैरुल्लाह के नाम पे ना दें। आगे अल्लाह ने फरमाया जो हराम चीज़ें हैं उनमें वल मुनखनिका, अब थोड़ी सी तफसील है, अगर ये चीज़ मैता में आ जाती हैं लेकिन मैता के अंदर इनको अलग से जो है वो मुर्दार के अंदर इनको अलग से जो है वो गिनाया गया। वल मुनखनिका वो है जो गला घुट कर, जिसको गला घूंट के मार दिया जाए, गला जो है वो दबा के अगर किसी को मार दिया जाए, मेरी आवाज़ इंशाल्लाह ताला पहुंच रही होगी सब तक जी, अगर किसी का गला घूंट दिया जाए और उससे जो है वो मारा जाए, इसमें मुनखनिका बोला है। अगर रस्सी डाली और उससे जो है वो गला उसका दब गया, इससे भी जो है वो जानवर मर जाता है। अच्छा, आजकल जो मशीनों में कटिंग होती है, क्या ये मुनखनिका में आता है या नहीं आता है? अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे बताया है कि जिसका गला घूंट के उसे मार दिया जाए। अब अगर किसी को करंट लगा के मारा जा रहा है तो वो भी इसी तरह की कैटेगरी है, वो भी आप बजाय इसके कि किसी गले में रस्सी बांध के ज़ोर से खींचे और मर गया तो वो नहीं है। तो अगर किसी को करंट लगा के मार दिया गया या किसी को जो है वो किसी और तरीके से जो है वो काट दिया गया, तो ये मुनखनिका का लफ्जी माना है गला घूंटा गया, मारा गया, वो जानवर भी हराम है। अगरचे वैसे जानवर हलाल था लेकिन उसको मारने की कैफियत अगर ये हो गई है तो वो भी हराम है। वल मौकूज़ा, इसी तरह अल्लाह ने फरमाया मौकूज़ा, जो मौकूज़ा जो है यानी किसी को कोई ज़र्ब लगाई गई, किसी को कोई हथौड़ा मारा गया, किसी को कोई लोहा लग गया, किसी को जो है कोई ऐसी चीज़ लगाई गई कि जिस पे उस पे ऊपर जो है कोई ज़र्ब लगी गई, यानी उसको कोई चोट लगी और जानवर मर गया, किसी को कोई इस तरह करके भी बहुत से तरीके होते हैं जानवरों को मारने के, जहाँ पे उन्हें कोई ना कोई दिमाग में चोट लगाई जाती है तो जानवर मर जाता है, तो ये भी जो है वो जानवर हराम हो जाता है। वल मुतरद्दिया, वल मुतरद्दिया, आगे अल्लाह ने फरमाया वो जानवर जो ऊंची जगह से गिर कर जो है वो मर पड़ता है, ऊंची जगह से गिर कर मर गया, किसी ऊंचे फ्लोर से नीचे गिर गया, किसी ऊंचे फ्लोर से नीचे गिर गया, तो वो भी हराम है। मुतरद्दिया वन नतीहा, वो जानवर जिसको किसी दूसरे जानवर ने सींग मार दिए हों, जिसको किसी दूसरे जानवर ने सींग मार दिया है,
तो वो भी जो है वो हराम हो जाएगी, यानी सींग मारा और वो मर गया। दो जानवरों की आपस में जो है वह लड़ाई होगी, एक जानवर दूसरे को सींग मारा मर गया, तो फरमाया वो जानवर भी हराम हो जाएगा। वमा अकल सबउ, और इसी तरह वो जानवर जिसको किसी दरिंदों ने खा लिया हो, कोई हलाल जानवर था, कोई हिरन था, कोई गाय भैंस बकरी थी, उसके ऊपर किसी दरिंदे ने हमला कर दिया और उसमें से उस दरिंदे ने खा लिया है, इल्ला मा ज़क्कैतुम, हाँ दरिंदे ने अगर उसको ज़ख्मी किया और आपने उसको जाके ज़िबा कर दिया, मा ज़क्कैतुम, जिसको ज़िबा कर लिया तो वो हलाल होगा। लेकिन अगर जानवर ने उससे जो है वो खाया है इस दरिंदे ने और उसको खा के इसी तरह छोड़ के चला गया है तो वो हराम है, इल्ला मा ज़क्कैतुम, हाँ सिवाय इसके कि उसमें से जो जानवर ज़िबा कर लिया गया, अगर किसी दरिंदे ने किसी जानवर पे हमला किया, किसी कुत्ते ने किसी बकरी को जो है वो काट लिया और बकरी को ज़िबा कर दिया गया, तो वो बकरी हलाल होएगी, हलाल होगी। वगरना अगर उस कुत्ते ने उस बकरी को काट लिया और वो उससे जो है वो मर जाती है तो वह हराम होगी। आगे फरमाया वमा ज़ुबिहा अला नुसब, अब ये एक अलग, हालांकि पीछे वमा उहिल्ला में आ गई है लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ एक अलग से डिटेल बताना मकसद है। वमा ज़ुबिहा अला नुसब, और जिसे जो है आस्तानों पे जो इबादतगाह या कुछ लोगों की कब्रें या बुत, ये सारे सारे नुसब आता है। अच्छा नासाबा, आप शायद आप लोगों को पता हो नसब, नासाबा इसका अरबी में काम का नाम माना क्या करते हैं, गाड़ना, ज़मीन पे किसी चीज़ को गाड़ने पे नासाबा बोला जाता है। उसी से नुसब बना हुआ है कि वो जगह जहाँ बतौर अलामत बन के कोई चीज़ें गाड़ दी जाती हैं, कुछ लगा दिए जाते हैं, कहीं कोई पत्थर है, कहीं कोई दरख्त है, कहीं कोई जो है वो कब्र है, कहीं कोई आस्ताना है, कहीं कोई भी ऐसी है जो ऐसी जगहों पे ज़िबा की जाती हैं जहाँ पे गैरुल्लाह का नाम लिया जाता है, अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा की जा रही है, अल्लाह के अलावा दूसरों के लिए जो है वो एक अलामत और निशानियाँ बन गए हुए हैं। फला जगह पे वो जी फलाना जो पहाड़ी है ना, उस पे जाके एक मुर्गी ज़िबा करके फेंक दोगे ना तो तुम्हारा ये काम बड़ा जल्दी हो जाएगा, फलां ये है फलां वो है, इस तरह के नुसब पे जो चीज़ भी ज़िबा की जाएगी वो इंसान के खाने के लिए हराम है। वमा ज़ुबह अला नुसब व अंतस्तक्सिमो बिल अज़लाम, व अंतस्तक्सिमो बिल अज़लाम, और तीरों के ज़रिए इंसान अपनी किस्मत मालूम करे और उसके ज़रिए इंसान किस्मत मालूम करे और उसके ज़रिए इंसान ऐसा कुरा निकाले कि जिसके ज़रिए जो है वो इंसान अपने लिए नहुसत और इसके नहुसत के अलावा दूसरी चीज़ को निकालने की कोशिश करे वो भी हराम है, यानी ये अमल भी हराम है। वअन तस्तक्सिमो का माना ये है कि तीर होते हैं अज़लाम, ये तीर हैं और तीरों के ज़रिए यानी होता है कि उसमें फाल गिरी करना, जैसे आजकल होता है ना वो तरीका निकला हुआ है कि आपके हाथ देख के हम बता देंगे कि आपकी शादी कब होनी है, आपकी किस्मत क्या है, आपको रिज़क कितना मिलना है, फ़लाँ होना है, किस्मत के हालात मालूम करना। और बड़े बड़े डाइजेस्टों में एक अलग से कॉलम बनाया जाता है कि आपका हफ्ता कैसे गुजरेगा, आपका हफ्ता कैसे गुजरेगा, किस्मत के हालात मालूम करना। इस तरह करके उस दौर में कुछ तीरों को फेंक के और सितारों के साथ मिला के कुछ हालात के मालूम करने की कोशिश की जाती है। आजकल उसका एक नया अंदाज निकल गया हुआ है, कोई कैसे कोई कैसे कोई कैसे, याद रख लें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन अता अर्राफन औ काहिनन फसद्दक़हु बिमा यकूल फ़कद कफ़र बिमा उन्ज़िल अला मुहम्मद, और एक रिवायत में है मन अता काहिनन औ अर्राफन लम तुक़बल लहु सलातुन अरबईन यौमा,
जो किसी नजूमी के पास जाता है, जिसी काहिन के पास जाता है जो पत्थरों को, अच्छा कहा जाता है ये जी पत्थर जो है ना ये इंसान के लिए बड़े फ़ायदा मंद होते हैं, ये अकीक है, ये मरजान है, ये लूलू है, ये जो है फलाना पत्थर है, और हर पत्थर की खासियत है। अब आप इस पत्थर को अगर आप पहनेंगे अंगूठी में तो आपको फलानी बीमारी से शिफा मिल जाएगी। ये जो है पत्थर अगर आप अकीक का असली अकीक कहीं से तलाश कर लें तो वो अकीक इतना है, वो एक मरजान का, वो एक फलां का, वो एक फलां का, इसमें कोई शक नहीं कि कीमती पत्थर हैं। डायमंड भी एक कीमती पत्थर है, डायमंड भी एक कीमती पत्थर है। ये पत्थर कीमती होना एक अलग बात है, लेकिन ये कहना कि इनका इंसान की ज़िंदगी पे कोई असर है इस लिहाज से कि इंसान की ज़िंदगी के यानी उस मावराउल फितरत कोई असरअंदाज होते हैं। एक होता है मिसाल के तौर पे कि आप अगर ये कॉटन वाले सूट ले लेते हैं तो आपको इसमें गर्मी कम लगेगी, अगर आप दूसरा रेशम वाला कपड़ा ले लेते हैं तो आपको इसमें गर्मी ज़्यादा लगेगी। ये एक तबी चीज़ है, ठीक है, ये एक तबी चीज़ है कि इसकी वजह से गर्मी लग रही है, इसमें वजह से गर्मी नहीं लग रही। एक है ये तसव्वुर रखना कि ये वाला कपड़ा मेरी किस्मत को बदलेगा, ये वाला पत्थर मेरी इस किस्मत को बदल देगा, मेरी तकदीर को बदल देगा, ये मेरा रिज़्क देगा, ये वाली मेरी बीमारी और शिफा देगा। इसी तमाम चीज़ों से ये नजूमी और काहिन बनते हैं। और फिर एक सितारों का इलम, और सितारे जो है वो 12 सितारे बनाए हैं, ये अक्रब है, ये जो है वो इसी तरह करके, ये लुवई है, ये पता नहीं और है, इस तरह करके 12 सितारों के नाम बनाए हुए हैं। और उनके लिए जी ये आसमान में जो ज़मीन पे हालात हो रहे हैं वो इनके ऊपर जो कर रहे हैं, और एक अभी मई में एक सितारा आने वाला है वो जब निकलेगा तो वो बाएँ सारी ख़त्म हो जाएंगी, और फलां और फलां और इस तरह करके चीज़ें सारे के सारे मेरे भाई याद रख लें। अगर किसी ने ऐसी बातों पे तस्दीक कर ली, नबी सल्लम ने फरमाया फ़कद कफ़र बिमा उन्ज़िर अला मुहम्मद, उसने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल करदा चीज़ों के साथ कुफ़र कर लिया। और अगर किसी ने तस्दीक की तो आप सल्लम ने दूसरा पहलू दिया फ़लम तुक़बल लौ सलातुन 40 यौमा, 40 दिन तक उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। और फिर सितारों का बनाने में बताया हुआ है कि अगर आपके जनवरी फरवरी फलां महीने में तारीख़ पैदाइश है तो आपका फलां सितारा है, अच्छा आपके फलां जो है वो है, अच्छा जी फलाना नाम आपको अच्छा नहीं है इसलिए कि वो सितारों के लिहाज से बड़ा भारी नाम है, इस बच्चे का नाम बदल दो। भाई उस बच्चे का नाम पे नहीं जी, इसका नाम बदल दिया जाएगा तो सही हो जाएगा। इस्लाम में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। व अन तस्तकसिमो बिल अज़लाम, उस दौर में एक ऐसी ही कैटेगरी थी, एक ऐसी ही चीज़ थी कि तीरों के ज़रिए जो है वो अपने लिए अपनी किस्मत का हालात मालूम करते थे, अच्छा मेरा ये काम होगा कि नहीं होगा, अच्छा ये चीज़ मेरे लिए जो है वो अच्छी है या बुरी है, ये चीज़ मेरे। एक है वैसे कुरान अंदाजी करना जायज़ है, इंसान दो काम मुबाह काम है, कोई नजायज़ काम नहीं है, एक जायज़ काम है, इंसान उसमें टास्क कर लेता है, कोई कुरा कर लेता है कि यार ये करूं या वो करूं, ये कोई हर्ज नहीं। अल्लाह के नबी सल्लम सफ़र पे जाने लगते थे, अपनी सारी बीवियों में एक कुरा कर लेते थे, जिसको आजकल कहते हैं हम टास्क कर लेते थे, जिसका नाम निकल आता उसको साथ ले जाते, इस तरह कोई हर्ज नहीं। आप कहीं सफ़र पर जाना चाहते हैं उसके लिए इस्तखारा है, या और दोनों सेम चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं, आप कहते हैं यार ये वाला कपड़ा ले लूँ या ये वाला कपड़ा ले लूँ, अच्छा जी मैं चलो टास्क कर लेता हूँ, ये वाला ले लो ये ले लेता हूँ, बात ख़त्म, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन जब आप ये कहें कि ये मेरे लिए जो है वो नहूसत है और ये मेरे लिए जो है वो मेरी किस्मत और तकदीर के लिहाज से मेरे लिए बेहतर है, जैसे ये पत्थर के अकीक पहने जाते हैं अंगूठियों में, या जैसे कि बच्चा पैदा होता है तो माएँ उसके तकिए के नीचे छुरी रख देती, क्यों, ये जी छुरी जो है इसकी आफात से और ये दूर करेगी, और गले में पता नहीं कौन कौन से धागे बांधे जाते हैं, बाजुओं पे एक डोरियां बांधी जाती हैं, कानों में बालियां लगाई जाती हैं, ये सब की सब चीज़ें इस्लाम में हराम हैं, हराम हैं। और अगर उस गैरुल्लाह पे नफ़े और नुकसान का नज़रिया रखा हुआ है तो ये शिर्क है, इसलिए अपने आप को इन तमाम चीज़ों से बचाया जाए।
उस दौर में इन चीजों में से एक चीज थी, व अंतस तकसीमो बिल अजलाम। आगे लन फरमाया ذالکم ذالکم فسق, ओ लोगो ये सारा का सारा फिस्क है, गुनाह है, गुनाह है, इन तमाम चीजों से बच जाओ, ये सारा का सारा तुम्हारे लिए फिस्क है, ये सारा का सारा गुनाह है। फरमाया व अंतस तकसीमो बिल अजलाम, ये तुम्हारे लिए फिस्क है। अब यहां पे आयत को मैं रिपीट करना चाहता हूं कि आगे जो है, आगे जो है थोड़ा सा मैं और आगे इसमें पूरा कर दूं, इन आयत को रिपीट कर। अल्लाह ने फरमाया हुर्रिमत अलैकुमुल मैता, मुर्दार तुम्हारे ऊपर हराम है। ऐसे फरमाया खून तुम्हारे ऊपर हराम है, जो बहता हुआ खून यानी जो ज़िबा करते वक्त वो निकलने वाला खून है वो हराम है। खिंजीर का गोश्त तुम्हारे ऊपर हराम है, जो चीज़ गैरुल्लाह अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पे दे दी जाए वो हराम है। वो जानवर जो गला घोंट के मार दिया जाए वो हराम है। वो जानवर जो मौकूज़ा हो, जिसे कोई ना कोई ज़रब लगा के मार दिया जाए, वो भी जो है वो हराम है, वो भी हराम है। वल मुतरद्दिया, वो जानवर जो गिर कर मर गया हो वो भी हराम है। वन नतीहा, वो जानवर जिसको दूसरे जानवर ने सींग मार के मार दिया वो भी हराम है। वमा अकला सबउ, और जिस जानवर को किसी दरिंदे ने खा लिया हो वो भी हराम है, इल्ला यह है कि ज़िबा कर दिया जाए उसको ज़ख्मी हालत में तो वह हलाल हो जाता है। वमा ज़ुबहा अला नुसब, और जो आस्तानों पे, जो आस्तानों पे ज़िबा किए जाते हैं, जो अल्लाह के अलावा दूसरों की इबादत गाहों पे ज़िबा किए जाते हैं वो भी जो है वह हराम हैं। व अन तस्तक्सिमु बिल अज़लाम, और तीरों के ज़रिए किस्मतें मालूम करना और ऐसे फालगिरी करना ये भी हराम है। ذالکم فسق, ये भी तुम्हारे लिए फिस्क है, गुनाह है। इसके अंदर मैं एक चीज़ ऐड कर दूँ, आजकल जो है ना लोग बड़ा इजीली समझते हैं 786, 786 ये क्या है, ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम है। तुम्हारे किस बाप ने या तुम्हारे किस दादे ने कहा है कि ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम है? किसने कहा है कि 786 बिस्मिल्लाह, किस एंगल से बनता है, क्या है? असल में एक हर चीज़ में एक मट्टी, एक जो है वो लकड़ी, एक लोहा और एक जो है प्लास्टिक, इन चीज़ों पे इंसान ने सर्च की, पता नहीं क्या क्या चीज़ें बना ली। अब गाड़ी है, क्या है उसमें? स्टील लोहा है, उसमें प्लास्टिक है, उसमें जो है वो चमड़ा है, ये चीज़ें मिक्स करके गाड़ी बनी खड़ी है। जहाज़ के अंदर क्या है, ये सब चीज़ें, उसको कैसे कस के, तो जिसमें प्लास्टिक है, लोहा है, लकड़ी है, इन चीज़ों को, धातुओं को बना के जहाज़ बन गए। ऐसे ही दूसरी चीज़ों पे भी सर्च हुआ है, कौन कौन सी चीज़ें हैं कि हम ये करें तो असर ये होता है, वो करें तो ये होता है, जादू टूने, हम क्या बोलें तो अगले की जिस्म पे असर ये होगा, हम किसी को गाली देते हैं तो उसकी तबीयत अच्छी हो जाती है, अगर हम किसी की तारीफ़ कर देते हैं तो उसकी तबीयत में खुशी आ जाती। अच्छा और कौन कौन से अल्फाज हैं, अगर हम बोलेंगे तो ये होगा, ये होगा, ऐसे ऐसे अमलियात पे भी एक इंसानियत ने सर्च की है, बाकायदा उसके अंदर भी हम कहेंगे तरक्की की है। तो उसमें से ये भी है कि अलिफ़ बाता जो हैं इनको रोमन हिंसों में कन्वर्ट किया गया और हर एक हरफ का एक एक पावर दे दी, और पहले हरफों को अलिफ बाता को कि एक है ना अलिफ बाता सा जीम हा खा दा दाल दाल राजा सीन शीन सौ, एक ये तरतीब है। एक है अलिफ बा की दूसरी तरतीब अरबी में जिसको अबजदी तरतीब कहा जाता है, वो है अबजद हवज हुक्ती कलीमन साफत करसत, के अलिफ बा जीम दाल हा वाओ जा, ये उसकी तरतीब है। अब इस तरतीब से हर एक हरफ की एक पावर दे दी, अलिफ का एक है, बा का दो है, ता का तीन है, सा का जीम का तीन है, दाल का जो है वो चार है, अब जद हाउ वज जब 10 हो जाएंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 10 हो गए, अब अगले जो चलेंगे हरफ उसके बाद फिर 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, जब 100 पूरे हो गए अब बाकी जो चलेंगे वो 200, 300, 400, 500,
टोटल हरफ तहजी कितने हैं, 27 हरफ हैं, या हमज़ा को अलग, हमज़ा को भी एक हरफ और अलिफ को अलग अलग कर दिया जाए तो 28 हरफ हो गए। तो इस लिहाज से पहले 10 को 1, 2, 3, दूसरे 10 को 10, 20, 30, 40, 50, 60 इस तरह, और अगले जो 7 हैं या 8 हैं उनको जो है वो 200, 300, 400, 500, 600 इस तरह करके। अब जब किसी का नाम लेना है, मिसाल के तौर मोहम्मद है तो मीम को देखा जाएगा ये इसके जी 50 हैं, हा को देखा जाएगा इसके जी 8 हैं, इसको जी है अब सबको जमा कर दिया जाएगा और वो एक एक चीज़ बन जाएगी। अब कहा जाएगा अब बिस्मिल्लाह के तादाद निकालेंगे, बा के जो है वो 2 है, सीन का जो है वो इतना है, मीम का इतना है, अलिफ का इतना है, लाम का इतना है, सबको जमा कर दिया और बन गया 786। ये जी क्या है, बिस्मिल्लाह है। ये किसी और के भी जमा कर लो, हो सकता है वो हरे कृष्णा है, ये हरे कृष्णा इतना सा लफ्ज़ है, इसके भी अगर जमा कर लोगे तो वो भी 786 बन जाएंगे। तो किसने कह दिया है बरकत इसमें 786 में, किसी ईमेल के शुरू में, किसी लेटर के शुरू में, किसी पेपर के शुरू में, कहीं दुकान के शुरू में, कोई बरकत की चीज़ 786 नहीं है, नहीं है। ये कलाम एक कोड वर्ल्ड में होता है, वो आप लोगों को शायद अब पता होगा ना, शायद अभी ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है। हम ये टाइप करते हैं, पता है वेबसाइट का ये नाम है, ये है सीरियल कोड है, अभी एक जो है ना वो कैप्चरा आ गया है कि कैमरे से आप उसको स्कैन करेंगे तो पता चल जाएगा इसमें क्या लिखा हुआ है। कैमरे से आप उसको जो है वो कोड को स्कैन करते हैं तो उसी टाइम जो है वो आपसे पेमेंट कट जाती है, या उसमें ऐसी होती है कि देखने से पता नहीं चलता है कि इसमें कौन सी बात छुपी हुई है। तो ऐसे ही एक ये जो इसको क्या बोलते हैं इस कोड को, तो इसी तरह करके ये जो फिगर थे, ये जो गिनतियाँ थी, ये पीछे कोई कलाम और था जिसके कोड वर्ड बनाए गए थे। अब ये जो है लाजमी नहीं है कि बिस्मिल्लाह का ये बना दिया गया, किसी और का कुछ भी बन सकता है। इस्लाम ने जो हमें बरकत कहा है वो बिस्मिल्लाह में बरकत है, वो 786 में बरकत नहीं है, वो किसी और चीज़ में बरकत नहीं है। जितने भी हमारे तावीज़ आजकल बनाए जाते हैं ना, बहुत से तावीज़ उनमें नंबर्स लिखे होते हैं, नंबर्स लिखे होते हैं, ये एक लिहाज से कोड वर्ड होता है, उसके बैकग्राउंड में एक जो है वो कलाम होता है, जो कलाम किसी जिन से मदद लेना भी हो सकता है, जो कलाम किसी फरिश्ते से, किसी शैतान से मदद लेने का भी हो सकता है और उसको कोड वर्ड में बता दिया जाता है। ये सब का सब जादू की कैटेगरी है जो इस्लाम में हराम है। पर अल्लाह ताला ने फरमाया वअन तस्तक्सिमु बिल अज़लाम ज़ालिकुम फिस्क, यहाँ आके बात का एक चैप्टर पूरा हुआ, इस पे इंशाल्लाह आयत पूरी होने के बाद दोबारा से वापस आके बात की जाएगी। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया है, आगे अल्लाह ताला ने फरमाया है अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमा, माजरत, आगे अल्लाह ताला ने फरमाया है अल्यौमा यइसल्लज़ीना कफरु, अल्यौमा यइसल्लज़ीना कफरु, आज के दिन काफिर लोग जो हैं वो तुम्हारे दीन से मायूस हो चुके हैं। फला तख्शौहुम वख्शौनी, उनसे मत डरो और मुझसे जो है वो डरो। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्यौमा यइसल्लज़ीना कफरू मिन दीनिकुम, काफिर जो हैं वो तुम्हारे दीन से मायूस हो चुके हैं, उनसे डरना नहीं है, उनसे नहीं डरना है कि अब वो जो है, जब इंसान इतना आगे बढ़ जाता है ना इस्लाम में, आगे से आगे बढ़ जाता है तो ऐसा ऐसा काफिर मायूस हो गए, अब ये मुसलमान वापस नहीं आ सकते हैं, बस अब ये मुसलमान हो गए, अब ये वापस नहीं आ सकते। अल्लाह ने फरमाया फला तख्शौहुम वख्शौनी, उनसे मत डरो और मुझसे डरना है, उनसे नहीं डरना, काफिरों से डरने की जरूरत नहीं है। फला तख्शौहुम वख्शौनी, फला तख्शौहुम वख्शौनी, उनसे नहीं डरना है और मुझसे डरते रहना है। ये आयत का एक पार्ट है और इंशाअल्लाह ताला इसका जो अगला हिस्सा है उस पे इंशाअल्लाह ताला आइंदा क्लास में बात होगी, इसी जुज पे बाकी मैं बात करना चाहता हूँ। और बाकी चीज़ें जो हैं इस आयत की, इंशाअल्लाह ताला जो दूसरा हिस्सा है उसको मैं एक अलग से जो है वो समझाऊँगा। यहाँ बात ज़रा समझ लीजिए, जो मैं बात समझाना चाहता हूँ
کہ اسلام میں حلال اور حرام کا قاعدہ اور اصول کیا ہے. چند پوائنٹ سمجھ لیجئے. اسلام میں حلت اور حرمت کا اصول، سب چیزیں حلال ہیں سوائے ان چیزیں جن کا اللہ تعالیٰ نے الا ما یتلا علیکم جیسے یہاں بتا دیا، یہ چیزیں حرام ہیں، یہ چیزیں تمہارے اوپر حرام کر دی گئی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ شمار کر دیا گیا ہے. اب اس چیز کے ساتھ حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بھی وہی ویلیو حاصل ہے جو قرآن کو حاصل ہے. اور اب میں یہاں پہ ایک بات بیان کرنا لازمی سمجھتا ہوں، اس لیے کہ اس بات کی بیس پہ آگے بہت ساری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں. قرآن اور حدیث کے احترام میں، قرآن اور حدیث کے احترام میں زمین و آسمان کا فرق ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور وہ نبی کا کلام ہے، اس میں فرق احترام میں ہو سکتا ہے، لیکن قرآن اور حدیث کے بطور حجت اور دلیل ہونے میں قرآن اور حدیث میں کوئی فرق نہیں ہے. اچھا جی، کہاں سے اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ قرآن کا ایک ایک لفظ پڑھنا دس دس نیکیاں، ایک ایک حرف پہ دس دس نیکیاں مل رہی ہیں، یہ ادب اور احترام کا تقاضا ہے. ادب اور احترام ہم اس پہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اس لحاظ سے قرآن اور حدیث میں ہمیں جو ہے وہ کوئی فرق نہیں کرنا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. میری آواز انشاءاللہ تعالیٰ سب تک پہنچ رہی ہوگی، میری آواز انشاءاللہ تعالیٰ سب تک پہنچ رہی ہوگی. عفواً و معذرتاً، میری آواز ابھی پہنچ رہی ہے. یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے، بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ قرآن اور حدیث اپنے مقام اور مرتبے میں ان میں فرق ہے. ایک ہے اللہ کا کلام اور دوسرا نبی کی کلام، تو وحی اگرچہ وہ بھی اللہ کی ہے لیکن ڈائریکٹ جو ہے وہ نبی کا کلام ہے، تو اس لحاظ سے مقام اور مرتبے میں تو فرق ہو سکتا ہے کہ قرآن کے ایک ایک حرف پہ پڑھنے پہ نیکی مل رہی ہے، جبکہ حدیث پہ ویسا نہیں ہے. حدیث ایک اجمالی طور پہ تو نیکی ہے ہی ہے، لیکن حجیت میں، حجیت میں کیا فرق ہے؟ پلیز اس کو ذرا سمجھیے گا، حجیت میں کیا فرق ہے؟ کہ جو چیز قرآن سے حرام ہو سکتی ہے تو حدیث میں بھی اتنی ویلیو ہے کہ حدیث اس چیز کو حرام کر سکتی ہے. اگر کسی چیز کی اور کی فرضیت قرآن سے ثابت ہو سکتی ہے، تو کسی چیز کا فرض ہونا، کسی چیز کا فرض ہو جانا، یہ حدیث سے بھی ثابت ہو سکتا ہے. یعنی حدیث سے بھی کسی چیز کی فرضیت ثابت ہو سکتی ہے اور قرآن سے بھی کسی چیز کی فرضیت، فرض ہونا ثابت ہو سکتا ہے. اسی طرح قرآن سے بھی کسی چیز کا حرام ہونا ثابت ہو سکتا ہے، تو حدیث سے بھی کسی چیز کا حرام ہونا ثابت ہو سکتا ہے. یہ بات حجت ماننے میں، یعنی میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں. ایک ہے، ایک صدر ہے اور ایک جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ایک وزیر اعلیٰ صاحب ہے. اب میری طرف اگر آرڈر آتا ہے کسی صدر کا، تو اور ایک آرڈر میرے پاس آتا ہے وزیر اعلیٰ صاحب کا، تو اس کے صدر یا وزیر اعلیٰ کے مرتبے میں تو فرق ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن میرے لیے وہ ماننا، وہ بھی اگر نہیں مانوں گا تو سزا ہو سکتی ہے اور وہ بھی اگر نہیں مانوں گا تو سزا ہو سکتی ہے. تو قرآن اور حدیث حجت ہونے میں برابر ہیں، عمل کرنے میں میرے اور لحاظ سے برابر ہیں. اور عمل کا مطلب میں اس لیے اس بات کو زور دے رہا ہوں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں قرآن سے صرف فرض، فرض صرف قرآن سے ثابت ہوتا ہے، حرام ہونا صرف قرآن سے ثابت، حدیث کسی چیز کو حرام نہیں کر سکتی، حدیث سے کسی چیز کا مکروہ ہونا ثابت ہوتا ہے. جی حرام ہونا حدیث سے ثابت نہیں ہو سکتا ہے. اچھا جی، حدیث قرآن کی تائید کر سکتی ہے، قرآن سے تائید کر سکتی ہے، حدیث سے جو ہے وہ کسی چیز کا حرام یا کسی چیز کی فرضیت ثابت نہیں کر سکتے ہیں، یہ غلط ہے.
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अला इन्नी उतीतुल कुरान व मिसलहु माहु, लोगों कुरान और कुरान की तरह एक और चीज अल्लाह ने मुझे दी है, दोनों चीजें अल्लाह की तरफ से हैं। अब कुरान ने ये चीजें हराम करार दी हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है, कुल्लु ज़ी नाबिन, इसी तरह कुल्लु ज़ी मखलबिन हराम, कि हर नाब वाली चीज भी हराम है और हर मखलब वाली चीज भी हराम है। नाब क्या है कि जान, वो जानवर अगरचे चार पांव वाले हैं लेकिन उनके मुंह में ये सामने वाले दांतों के साथ पीछे एक नाब होते हैं दांत, जो इंसान में भी, जो लोग तजवीद पढ़ते हैं, जो मखरज पढ़ते हैं, उनको पता होता है कि अनियाब क्या है। अनियाब तो वो जो नाब है, ये दांत होते हैं जिनके दो नुकीले दांत लगे होते हैं, जो अपने शिकार को उस दांत के जरिए काटते हैं, वो वाले जानवर भी हराम हैं। और इसमें आते हैं वहशी जानवर, जैसे जिसमें कुत्ता है, जिसमें और है, जिसमें शेर है, जिसमें चीता है, जो अपने उस नाब से, जो है अपने उस नाब वाले दांतों से दूसरों को चीर फार करते हैं, ये भी हराम है। इसी तरह नबी सल्लम ने फरमाया कि हर वो परिंदा, क्योंकि तायर और परिंदे जो हैं वो हलाल हैं, हर वो परिंदा जो मखलब वाला है, जो अपने शिकार को अपने पंजे से पकड़ सकता है, जो अपने शिकार को अपने पंजे से पकड़ लेता है, जैसे शहीन है, जैसे उकाब है, जैसे जो है वो बाज है, ये सारे के सारे जो हैं, ये शहीन, ये बाज अपने शिकार को इस तरह के दूर से जाके अपने पंजों से पकड़ लेते हैं, तो ये वाले जानवर भी हराम हैं। अब ये दो चीजें हदीस ने ऐड कर दी, कुरान ने ऐड कर दिया ये वाली चीजें जो यहां आयत नंबर 3 में आ गई हैं, और हदीस ने इसमें रूल दे दिया कुल्लु ज़ी मखलबिन और इसी तरह जो है कुल्लु ज़ी नाबिन हराम, उनकी ये चीजें भी हराम हैं। अब ये मंसूस अलैह चीजें हराम हैं। अब आ जाते हैं, इसके बाद एक आगे चीज आ जाती है कि अल्लाह के, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस। अब इसके अलावा अगर कोई मारूफ मुआशरे में खबीस चीजें हैं, जमीन के कीड़े मकौड़े हैं, जमीन के कीड़े मकौड़े हैं, जिसको इंसानी फितरत उसको खबाइस में शुमार करती है, इस्लाम ने उसको भी हराम करार दे दिया है, उसको भी हराम करार दे दिया है उसको। अब यानी ये चीजें जो है वो इस्लाम ने एक तय्यबात और एक खबास, युहिल्लु लहुमुत तय्यबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस का एक क्या रूल दे दिया कि ये जो खुबस चीजें हैं इसको भी हराम करार दे दिया। इसके बाद इस्लाम ने एक रूल दे दिया, एक तरीका दे दिया कि हलाल भी वाजे है, हराम भी वाजे बता दिया गया। कुछ चीजें फिर भी कहा कि वो हलाल और हराम के दरमियान में रहेंगी, कुछ लोग उसको हराम समझते होंगे, कुछ लोग उसको हलाल समझते होंगे, और ऐसी चीज़ें जो हैं मुतशाबहात में से हैं, जो इंसान इन चीज़ों से भी बच गया वो इंसान अपने दीन और इज्जत को बचा लेगा। लेकिन इसके अंदर भी जाके हद से क्रॉस करना कि हर चीज़ को मुतशाबे करार देना, मुश्तबह करार दे देना कि फलाने भी मुश्तबह चीज़ है, और जैसे कि, जैसे मैं एक मिसाल दे दूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि ये जो दरिया है इसका पानी जो है वो पाक है, अत्तहुरु माहु अलहिल्लु मैततुहु, इसका जो मैयत या मुर्दार है इसका पानी का वो हलाल है, वो हलाल। अब पानी का कौन सा मुर्दार हलाल है, कौन सा मुर्दार हलाल है? कभी कभी लोग कहते हैं अच्छा जी वो जो केकड़ा सा बहुत से टांगों वाला था वो भी हलाल है, अच्छा जी फलानी चीज़ भी हलाल है। पहले नंबर पे तो हमें इस्लाम ने एक चीज़ सिखाई है कि भाई आप वो चीज़ पूछें जो आपको ज़रूरत में आई है, जो आपकी ज़रूरत में है ही नहीं है वो आपको उसके मुकल्लफ ही नहीं है। आप केकड़ा अगर आप खाना है और आपको फल में लाया जाता है खाने में तो फिर आप पूछें। एक चीज है कि आप कहें समुद्री घोड़ा होता है, एक समुद्र के अंदर घोड़ा होता है, वह हलाल है कि हराम है? अगर समुद्र के अंदर भी एक शेर और चीता होता है उसी तरह का, वह हलाल है कि हराम? भाई अगर आप पकड़ लेंगे तो फिर आप बता देना, हम उसका हलाल या हराम बता देंगे, लेकिन अगर पकड़ा ही नहीं है तो उस पर बहस न करना। जो चीजें मौजूद होती हैं, अच्छा जी ये झींगे जो हैं, ये प्राउन जो हैं, ये हलाल है कि हराम? भाई वो हलाल है,
हलाल है। कहते नहीं जी वो मकरूह हैं। ये जो मकरूह की कैटेगरी है कहां से निकली है, कौन सी चीजें हैं जो या तो हलाल है इस्लाम में या हराम है। कोई मकरूह की कैटेगरी नहीं है कि जी ये जो झींगे खाना है, ये जो प्राउन खाना है, ये इस्लाम में मकरूह है। ऐसी कोई मकरूह चीज नहीं है, ये खा सकते हैं। ऐसी चीजें जो इससे भी आगे जाके जो है, ऐसी चीजें जाके जैसे एक मिसाल के तौर पे दी है कि अगर एक तो उसूल सामने रखना है, कुल्लु ज़ु मखलबिन कुल्लु ज़ी नाबिन, अगर ऐसी चीजें, ऐसी कोई वो दांतों वाली कोई ऐसी दरियाई जानवर है जो वाकईतन ज़ू नाबिन है या उस पंजे वाला है, तो ठीक है वो हदीस की उसके कैटेगरी में आके हराम हो जाएगा। नंबर तीन, अगर एक ऐसी चीज खबाइस में आके आती है कि उसको एक इंसान खबीस और बुरी चीज समझता है कि तो ठीक है वो भी हराम है। अब इसमें लिमिट कौन लगाएगा, कौन सी तय्यब है कौन सी हलाल है, इसलिए कि उसमें उमूमी तौर पे एक इंसान को देखा जाता है कि इंसान उन चीजों से मानूस है या नहीं है। क्या उसको इतनी लंबी टांगों वाले के उसको पकड़ने में इंसान मानूस है, क्या उसको खाने में इंसान मानूस है, क्या इंसान ज़मीन के कीड़े मकौड़ों को खाने में मानूस है, नहीं, तो इन चीज़ों को सबको खबाइस की कैटेगरी में लेके आ जाएंगे। लेकिन अगर आप 100% कह दें कि 100% हमें ठप्पा लगा के दो हर चीज़ के ऊपर हलाल या हराम पे, तो अल्लाह ताला ने ये बता दिया है, अल्लाह ताला ने ये बता दिया है कि भाई ये चीज़ें वाजे होने के बाद भी फिर भी कुछ चीज़ें मुश्तबे रहेंगी, उनसे बचना जो है वो बेहतर है, उनसे बचना जो है वो बेहतर है। उम्मीद है कि मेरी बात जो है यहाँ तक समझ आ रही होगी। ये चंद उसूल और ज़ाबते हैं जो हमें ज़हन में रखने हैं हलाल या हराम होने के लिए, हलाल या हराम। और नंबर तीन, आखिरी बात कह दूँ कि इस्लाम हमें हुस्न ज़न का दावा देता है। हुस्न ज़न, आप दूसरों के साथ हुस्न ज़न रखेंगे, अगर एक मुसलमान फैमिली है, अगर एक मुसलमान मुल्क है, उसमें अगर कोई चीज़ ज़िबा की जा रही है, तो इंसान को उसके साथ हुस्न ज़न रखना है कि इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ हलाल होगी। अगर कोई इस्लामी कंट्री है और उस इस्लाम कंट्री में अगर कोई चीज़ बनाई जा रही है, तो इंसान को हुस्न ज़न रखना है कि यहाँ पे इंशाअल्लाह हलाल होगी। अगर इसके बावजूद भी एक इस्लामी कंट्री में कुछ चीज़ों में आके अगर आपको कुछ लोगों पे कुछ ऐसा आके कुछ शुबा हो सकता हो, तो वो चीज़ आने के बाद आप उस पर बिस्मिल्लाह पढ़ लेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला वो चीज़ हलाल ही होगी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला की रिवायत वो बुखारी में मौजूद है कि हमारे पास कुछ बद्दू लोग गोश्त लेके आते हैं, हमें नहीं पता कि उन्होंने उस पर बिस्मिल्लाह पढ़ी हुई है कि नहीं पढ़ी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम उस पर बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो और खा लिया करो, तुम उस पर बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो और खा लिया करो। अब इस तरह की उससे मुराद वो बद्दू लोग थे जो नए नए मुसलमान होने वाले थे, जो हदीस अहदिन बिल मुस्लिमीन थे, जो करीब करीब होने वाले मुसलमान थे, जिनको भी पूरी तरह अहकामात का पता नहीं था। फरमाया ऐसे लोगों की चीज़ अगर आ जाती है, बिस्मिल्लाह पढ़ो और अल्लाह के सुपुर्द करके खा लो। इस्लाम की इस चीज़ों के अंदर अगर आप बिल्कुल बाल की खाल उतारने पर उतर जाएंगे और हर एक के पीछे लग जाएंगे, तो आपको यहाँ पे कुछ भी खाने के लिए नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। अपनी तरफ से एक तहकीक रिसर्च होना अपनी जगह पे है, लेकिन हलाल और हराम के अंदर कुछ लोग हर चीज़ के पीछे पड़े होते हैं। तो अल्लाह ताला हमें उसे समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये चंद उसूल, ये चंद ज़ाबते अगर हमने पढ़ा थोड़ा है, लेकिन ये कुछ मसाइल थे जिनका हमें बताना या समझना ज़रूरी था। कोशिश की है हमें समझ आ जाए। ये आयत का बाकी टुकड़ा क्योंकि बहुत अहम है, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती व रज़ीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, ये एक बड़ा चैप्टर है पूरा, इसको इंशाल्लाह ताला हम आइंदा क्लास में पढ़ेंगे। अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अभी आप लोगों से गुजारिश ये है कि आप लोग सवाल कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के सवालात के जवाब देने की कोशिश करूंगा। अल्लाह ताला जो है वो इंशाअल्लाह ताला
ये हमें समझने की और अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसन अल जज़ा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बात कर सकते हैं। जी जी बात कर सकते हैं। पूछ रहे थे अभी आप हलाल और हराम की बात कर रहे थे तो यहाँ बहुत से लोग कहते हैं कि अब अंडा हलाल मकरूह है क्या? अंडा जो है वो मकरूह नहीं है बल्कि अंडा जो है वो हलाल है। पहले ना ही मकरूह है ना कुछ है। अल्लाह के नबी सल्लम की वो हदीस भी सुनी होगी कि नबी सल्लम ने फरमाया जो जुमे वाले दिन जल्दी जाता है तो पहले नंबर पे जाता है तो उसको ऊँट की कुर्बानी का सवाब मिलता है, जो दूसरे नंबर पे जाता है उसको जो है वो गाय की कुर्बानी का सवाब मिलता है, और जो इंसान बाद में जाता है उसको जो है वो मुर्गी के अल्लाह के रास्ते में देने का सवाब मिलता है, और जो आखिर में जाता है उसको अंडा सदका करने का सवाब मिलता है। हदीस सुनी होगी शायद। तो उसमें जो है तो उसमें अंडा जो है वो सदका किया जा रहा है, तो ये कोई मकरूह नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, ये बिल्कुल हलाल है और इसका कोई हराम नहीं है और कोई मकरूह कैटेगरी नहीं है। जी अच्छा, दूसरा सवाल ये है कि दुआए कनूत के बारे में किताब पढ़ना, इसके लिए कोई स्पेशल दुआ है कि दुआए कनूत पे पढ़ी जाए या सब दुआएं पढ़ सकते हैं? देखें कनूत में और वितर में फ़र्क है। जो वितर है ना उसके लिए तो मखसूस दुआ है, मखसूस दुआ है अल्लाह महदनी फ़ी मन हदैत वआफ़िनी फ़ी मन आफ़ैत वतवल्लनी फ़ी मन तवल्लैत वबारिक ली फ़ी मा आतैत वक़िनी शर्र मा क़ज़ैत इन्नक तक़ज़ी वला यक़ज़ा अलैक। क़ुनूत जो है वो दुआ, क़ुनूत का मतलब है किसी भी नमाज के आखिर में रुकू के बाद खड़े होकर अल्लाह ताला से मुसीबतों से पनाह मांगना। इसमें जो है वो इजाज़त है, अब जो भी दुआएँ कर सकते हैं उसमें, कोई कुरान की दुआएं हैं, कोई हदीस की दुआएं हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मुख्तलिफ दुआएं, मुख्तलिफ मौक़ों पे आप काफ़रों के हक़ में बददुआ भी करते रहे हैं। इस तो ये जो कुनूत है चूँकि वितर आखिर में पढ़ा जाता था तो इसलिए उसके रुकू के बाद खड़े होकर ये दुआएं कुनूत की जाती थी, तो इसलिए कुनूत में और वितर में फ़र्क करना है। जी तो वितर जो है वो उसमें सिर्फ एक ही दुआ पढ़ सकते हैं या कोई सी? जी वितर में जो है वितर की दुआ वो रुकू से पहले है, रुकू जाने से पहले फातह पढ़ के कोई सूरत मिला के उसी हालत में खड़े खड़े बगैर कोई और हरकत किए हुए वो दुआ एक ही पढ़नी है बस, उसमें कोई दूसरी दुआ फिर में नहीं मिला सकते हैं। तो वो कौन सी दुआ है? अल्लाहुम्मा हदिनी फीमन हदैत व आफिनी फीमन आफ़ैत व तवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत व बारिक ली फ़ीमा आतैत वक़िनी शर्र मा क़ज़ैत इन्नका तक़्ज़ी वला युक़्ज़ा अलैक। ये दुआ है बस। इन्नहु ला यज़ुल्लु मा वालैत वला यज़्ज़ु मन आदैत तबारक रब्बना व तआलैत। बस यहाँ तक है। जी तो इसका मतलब ये होगा ये दुआ हमें वितर में पढ़नी चाहिए। जी ये वितर में पढ़नी चाहिए। अच्छा, जैसे रब्बना आते हैं ना या कोई ऐसी दुआ और नहीं पढ़ सकते? नहीं, वो बतौर वितर में नहीं पढ़ सकते, लेकिन ये दुआ पढ़ना भी कोई लाजिम नहीं है, पढ़ लिया जाए तो सवाब है, ना पढ़ा जाए तो तब भी वितर हो जाएंगे। अच्छा, अगर कोई इंसान जानबूझ के भी नहीं पढ़ता है, टाइम थोड़ा है या फला है, तो तब भी वितर उसके हो जाएंगे। नहीं, मतलब जबानी याद नहीं है पूरी तो फिर आदमी ये करता है कि कोई और दुआ पढ़ ले उसके बदले? नहीं, उसके दुआ फिर कोई और दुआ नहीं पढ़नी है। जी अच्छा अच्छा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अच्छा, ये जो यहाँ पे सवाल आया हुआ है कि कोई ये गन वगैरह से या किसी तीर वगैरह से जो है वो किसी को ज़िबा किया जाए तो हो सकता है? किसी शिकार वगैरह को अगर किसी गन से बिस्मिल्लाह पढ़ के उसको गोली चलाई जाए और उसको लग जाए और उसका फाड़ के उससे खून निकल आए और वो जानवर फौत हो जाए तो वो भी हलाल होता है, चाहे जिस्म के किसी हिस्से में लगे, चाहे जिस्म के किसी हिस्से में लगे, बस इस शिकार करने वाले ने बिस्मिल्लाह पढ़ के जो है वो छोड़ा हो। इंशाल्लाह ताला इसका जो है बकायदा जो है वो आगे चल के शिकार की चंद एक बातें आनी हैं, तो आनी है थोड़ी देर में चंद आयतों में आगे चल के, वहाँ पे मुकल्लबीना में दो तीन आयतों के बाद वहाँ पे इंशाल्लाह ताला इस मौजू पे बात करेंगे। जी जो फ़ोन पे बात कर सकते हैं। जी जी अस्सलाम वालेकुम, मुझे पूछना था कि आजकल जो जैसे मेडिसिन में जेलेटिन इस्तेमाल होती है
और वो विटामिन्स में भी और दूसरे ये जो कैप्सूल्स भरते हैं, इवन पाकिस्तान में भी जो कैप्सूल बाहर से जाते हैं उसमें होती है, इसके बारे में आपका क्या बयान है? देखें, जो जेलेटिन है, पहले नंबर पे तो एक चीज संजय में रख लें, ये सबसे पहले गौर करना होता है कि ये जेलेटिन जो है जिस चीज़ से बनाई जा गई है, जहाँ से बदली हुई है, ये वाकता क्या चीज़ है? वाकता वो हराम चीज़ों की जेलेटिन है या हलाल चीज़ों की जेलेटिन है या क्या? जब हम उनको कॉल करके पूछते हैं ना, हाँ तो जी, वो कहते हैं कि हम हमारे पास कोई कुछ लोग कहते हैं कि हमने जो है वो उसका काऊ की पूंछ यूज की है, कुछ कहते हैं कि हमने मिक्स यूज किए हैं जिसमें पोर्क और काऊ और सारी चीजें शामिल है, तो उसकी स्किन या हड्डियों से उसको डैमेज करके केमिकल डाल के जेलेटिन बनाते हैं, फिर जेलेटिन से आगे ये कैप्सूल्स और वो मेडिसिन्स में डलती है उसको बाइंडिंग। देखें सिस्टर, एक चीज़ ये में रख लें कि एक फुकहा में एक मसला है कि अगर किसी भी मतलब किसी भी नापाक चीज़ को या किसी भी हराम चीज़ को जला दिया जाए और जलाने के बाद जो उसकी राख होती है, क्या इस राख को हम किसी मतलब अच्छे पर्पज़ में यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? इसमें जो है फुकहा के पास दो मौक़िफ़ थे कि अगर वो राख ऐसी बन जाती है कि अगर उसके ज़र्रात को आप ले के आएँ लेबॉर्ट्री में और आप उसको टेस्ट करें कि ये राख किस चीज़ की है, तो अगर उसमें अपने पीछे वाली जिंस के ज़र्रात मिल सकते हैं कि ये राख जो है ये सुअर की हड्डी की है या गाय की हड्डी की है, अगर वो राख से पता चल जाता है तो फिर उसी का हुक्म है कि वो जो है वो नापाक चीज़ की ये राख है। लेकिन अगर वो पता नहीं चलता है किसी भी इतना उसको जलने के बाद, वो चीज़ एक ऐसी नई चीज़ बन जाती है, एक नए एक गोया के चीज़ ही एक नई बन गई है, पहले वाली चीज़ वो रही नहीं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, ये जो है हमारा जो है वो जो उस दौर में शराब बनाई जाती थी वो अंगूर से बनाई जाती थी, वो गंदम से बनाई जाती थी या जौ और मक्की से अब उस हलाल चीज़ है, लेकिन उसके अंदर प्रोसेस करके उसकी पूरी हयात बदल दी जाती है, उसको दफन किया जाता है, उसको बदबूदार बनाया जाता था और वो चीज़ नई चीज़ बदल के जो है जब उसकी एक नई चीज़ बन जाती थी तो उसको एक हराम की कैटेगरी में लेके चले गए कि अब ये चीज़ हराम होगी, अगर चीज का सोर्स पीछे से जो है वो हलाल था। अब यही चीज़ उल्ट कर लें कि अगर ऐसा हो गया है कि वो उस चीज़ को जलाने के बाद या प्रोसेस करने के बाद इतने आगे उसको बदल गया है कि अब इसमें उसकी असलियत कि ये वाली चीज़ उस असल किस चीज़ से बदल के आ रही है, अगर तो वो सोर्स इसके अंदर मौजूद है उस राख के अंदर, उस जेलेटिन के अंदर, कि अब भी अगर आप उस लेबॉर्ट्री में जाकर उसको डाल दें तो वो लेबॉर्ट्री में बता सकता है कि ये जेलेटिन जो है, ये लेबॉर्ट्री में उसको टेस्ट करने के बाद कि ये जेलेटिन जो है वाकतन पोर्क की बनी हुई है, ये वाकत उसकी बनी हुई है, तो फिर हम इसको कह देते हैं कि हाँ अब इसके ऊपर असल का हुक्म मौजूद है। लेकिन अगर किसी भी लेबॉर्ट्री में ये बताना मुमकिन ही नहीं है कि ये जेलेटिन पीछे किससे बनी हुई, मिक्स से बनी हुई है या किससे बनी हुई है, तो अब हम इसको इस्लामी नुक्ता नजर से एक नई चीज बनाएंगे कि अब इसका पीछे वाले सोर्स के साथ कोई लिंक ही नहीं रहा है, अब ये एक नई चीज जो है वो बन गई हुई है, अब इससे जो है वो हम जो है इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो ये उसकी हयात बदल गई है, यानी उसकी बिल्कुल माहियत ही बदल गई, उसकी उसकी एक मेडिसिन बनी नहीं, एक तो है ना, देखिए ना, एक तो है ना, आप कोई हराम गोश्त लें और उसको पका लें, अब हालत तो बदल गई लेकिन उसके अंदर असल चीज सोर्स मौजूद है। एक जो है वो एक हराम चीज लेके उसको जला के राख बना दिया, अब वो जो राख थी वो एक ऐसी होगी कि आप उसके अंदर एक तरफ लकड़ी की राख रख दें और एक तरफ उसकी राख बना दें तो वो दोनों की राख में कोई फर्क ही नहीं है। आप दोनों को जो है जाके लेबॉर्ट्री में दे दें, टेस्ट करके बताओ ये राख किस चीज की है, अगर तो उसमें ओरिजिनल सोर्स से पहचान हो जाती है तो वो चीज हराम समझी जाएगी, और अगर इसमें असल सोर्स नहीं पता चलता है तो फिर इसको हलाल समझा जाएगा। ठीक है, तो अब ये जो जेलेटिन वगैरह होती है, वल्लाह आलम,
जहाँ तक लोग बताते हैं, मुझे नहीं पता, मैं उसूल बता सकता हूँ, मैं किसी चीज इस तरह की चीज को हलाल नहीं कह सकता या हराम नहीं कह सकता, मैं सिर्फ एक बनने के प्रोसेस की वीडियोस आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। नहीं, वीडियो बनाने के बाद मुझे नहीं है, मैं दे चाहता हूँ कि आया जब बनने के बाद वो चीज बनी है, अब इसको बनने के बाद अगर आप किसी भी कैप्सूल को उठा के जाके किसी लेबोरेटरी में दे देते हैं, वो टेस्ट करके आपको बता सकते हैं कि ये जिससे आया है ये पोर्क है या किसी और से आया है, अगर तो बता सकते हैं, उनके पास फाइनल रिपोर्ट आ सकती है। जैसे किसी इंसान का कोई बाल भी लेके चले जाए तो वो उसका डीएन निकाल देंगे कि ये इसका डीएन क्या है, तो क्या उस जेलेटिन से उसका जो डीएन है या जो भी है वो निकाल के बताया जा सकता है कि इसके अंदर पोर्क का डीएन पाया जाता है या इसके अंदर जो है वो गाय का पाया जाता है, अगर तो बता सकते। हमारे पास सोर्स ना हो ऐसा इस चीज को चेक करने का, तो अगर हमारे पास सोर्स का इसके कोई ऐसा सोर्स नहीं है तो फिर हम अल्लाह पे भरोसा करेंगे, जाहिर पे एतमाद करेंगे कि एक चीज जाहिरन जो है उसके ऊपर कोई बदबू नहीं आ रही है, कोई उससे गंदगी नहीं आ रही है, और बिल्कुल एक नई चीज जो है उसका पीछे कोई ताल्लुक नहीं है, तो उसको अल्लाह के सुपुर्द करेंगे। जी शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर। जी अल्लाह हाफिज़। अल्लाह अकबर। जी सवाल कर सकते हैं जो। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम। जी मुझे पूछना था कि सजदे में जो है ये दुआएं पढ़ सकते हैं, सुबहुन कुद्दुसुन रब्बुल मलाइकाति व रूह, ये सजदे की दुआओं में से एक मसनून दुआ है, सुबहुन कुद्दुसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकाति व रूह, इसको सुभान रब्बी अल आला की जगह पे भी पढ़ सकते हैं। सजदे से उठने के बाद दरमियान में बैठने की दुआ ही रब्बे फिल्ली है, दो सजदों के दरमियान में। जी अस्सलाम। जी ये जो टेक्स्ट में सवाल किए गए हैं, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शुक्राने के नफल पढ़ सकते हैं या सजदा कर सकते हैं, नफल पढ़ें या सजदा करें, शुक्राने में आप सदका भी कर सकते हैं, शुक्राने में नमाज भी पढ़ सकते हैं, शुक्राने में आप सजदा भी कर सकते हैं। सजदा होता है फौरी, इंसान को फौरी कोई अच्छी खबर आई और इंसान सीधा रब के आगे जो सजदे में पड़ जाता है, ये होता है। जैसे कि आपको वो वाक़ याद होगा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में, अल्लाह ने आसमान से बरात नाजिल की, अल्लाह से बरात नाजिल की, ऐ आयशा तुम बरी हो, ये कानों में आवाज़ पड़ी और अल्लाह के आगे सजदे में चली गई, कहा अभी मैं उस रब के आगे सजदे में जाती हूँ जिस रब ने मेरी बरात जाहिर की है। शायद वह हदीस की तरफ इशारा कर रहा हूँ सिर्फ, तो आयशा सजदे में चली जाती हैं, तो ये शुक्राना इस चीज़ का फौरी होता है। बाकी आम औकात में अगर इंसान ने कोई पढ़ना है तो नफल पढ़े, या इंसान जो है कोई और खैरात भी कर सकता है, ये चीज़ बतौर शुक्राने के जायज़ है। आप लोगों के टैक्स के जो सवाल हैं, मैं माजरत चाहता हूँ, कुछ कॉलें ऐसी आ रही हैं। जी ये था शुक्राना। सूरह कहफ अगर थर्सडे को, जी ज़रा होल्ड कीजिएगा, जी थोड़ा सा होल्ड कीजिएगा। अच्छा ये जो टेक्स्ट पे सवाल पूछा गया है मिक्सर पे कि सूरत काफ अगर जो है वो थर्सडे वाले दिन जो है पढ़ ली जाए तो उसको जो है वो कौन सा टाइम है, कौन से पढ़नी चाहिए। देखें जुमे वाले दिन फजर के बाद से लेके मगरिब तक पढ़ सकते हैं, कोई भी टाइम है। जुमे का दिन जो है यौमल जुमा, जो जुमा तो नहार है, वो सूरत तुलू होने के बाद से लेके फजर के नमाज के बाद से लेके आप उसको किसी भी मगरिब के सूरज के गुरूब होने तक पढ़ सकते हैं। थर्सडे रात को नहीं है बल्कि ये लैलतुल जुमा है, लैलतुल जुमा के लिए अलग से लफ्ज़ आ जाते हैं, ये जो है इसमें लैल और नहार जब अलग से आ जाएं तो उसके लिए यौम का लफ्ज़ आ जाता है, तो इसमें हदीस के लिए जो है यौम का लफ्ज़ मौजूद है तो हम उससे नहार यौमल जुमा ही समझेंगे। तो जुमे वाले दिन से मुराद फजर के तुलू होने से लेके सूरज के गुरूब होने तक, जुमे की नमाज के बाद भी, असर के बाद भी, सूरज के गुरूब होने से पहले पहले सूरत काह पढ़ ली जाए तो पूरे इस दिन में वो फजीलत मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जो फ़ोन पे बात कर सकते हैं। जी जी मैं ये पूछना था कि विता की नमाज नॉर्मली हम लोग रात को पढ़ते हैं तहज्जुद के साथ,
मगर किसी वक्त ये होता है कि जैसे अभी उठने में देर हो जाए, बहुत कम टाइम हो, तो वितर की कजा है क्या? वितर भी एक नफल है, अगर उसको आप बाद में पढ़ सकते हैं तो सवाब मिलेगा, अगर बाद में उसको कजा नहीं भी पढ़ेंगे तो आप पे कोई गुनाह नहीं होगा। क्योंकि बाद सहरी में उठे बहुत कम टाइम था क्या? जी जी पढ़ें तो पता चला है। लेकिन अगर आप बाद में उसको पढ़ेंगे तो आपको वितर बतौर तीन रकतें फिर पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, आप उसकी जगह पे दो रकत नफल या दो दो करके चार पढ़ लेंगे, फिर दोबारा उसको जो है आप समझें कि अब मैं तीन वितर ही तीन करके कजाई दे दूं तो ये ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब जो है वो नफल का उसका जो तीन के लिए था वो उसका रात के साथ खास था, अब रात के साथ अब दिन के अंदर आप उसको तो जो है कि बाद में अगर चाहे तो सिर्फ नफिल अदा कर सकते। हाँ, नफिल अदा कर। जी जी जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहु। कैन यू प्लीज आंसर। अच्छा जी, फेसबुक पे क्या था सवाल? सॉरी, आप लोगों के सवाल फेसबुक वालों के रह गए, मैं ऊपर से देखता हूँ। सबसे पहले अमेरिका में मशीन कटिंग में हलाल किचन चिकन मिलता है क्या? अब हम नहीं नहीं जो ये मशीन की कटिंग वाला होता है, ये मैंने बता दिया है, ये हलाल नहीं है, इसको बकायदा काटा जाता है, जो ज़िबा किया जाए, जो मशीन काट रही है और साथ रिकॉर्डिंग चल रही है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, वो भी सही नहीं है, वो ज़िबा नहीं है। ज़िबा जो होता है वो बकायदा इंसान ने किया होता है, वो जो है वो हलाल होता है। और इस तरह करके जो मशीन के से काटा जाता है, ये अहले किताब का ज़बिया, ये एक अलग चैप्टर आना है इस मौजू पर, मैं इसलिए नहीं बात की है कि इंशाल्लाह ताला दो आयतों के बाद आगे फिर अहले किताब का ज़िबा किया हुआ हलाल है या हराम है उसकी पूरी की पूरी बहस आनी है, उस पर मज़ीद इंशाल्लाह ताला इस पर बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा क्वेश्चन है कि अच्छा ये मैं इसका कई दफ़ा बता चुका हूँ, सूरह फातिहा के ज़िम्न में मैंने बताया था कि जो दुआ में वसीला होता है नबी के सदक़े, अल्लाह नबी के वसीले से मेरा ये काम कर दे, ये जायज़ नहीं है, ये नाजायज़ है। और इस्लाम में इबादत में सिर्फ सबूत चाहिए होता है अल्लाह ही अल्लाह के रसूल की तरफ से, और साबित शुदा वसीला जो है वो सिर्फ तीन तरह का है, इंसान अल्लाह की सिफात का वसीला दे दे, अल्लाह तू गफूर होने के वसीले से, गफूर होने के सदक़े से, कदीर होने के सदक़े से मेरा ये काम कर दे, या इंसान अपना अपना किसी अमल को वसीला बना सकता है, अल्लाह मैंने फलां काम किया था ना, अल्लाह उसके सदक़े मेरा ये दुआ कबूल कर ले। या तीसरा होता है कि इंसान किसी नेक बंदे से बाकायदा दुआ करवाए, एक ओरिजिनल हालत में, एक फिजिकल में जाके दुआ करवाए, आप मेरे लिए दुआ कर दे, और फिर उस दुआ को वसीला बना के दुआ की जाए कि अल्लाह फलाँ ने जो मेरे हक़ में दुआ की है, अल्लाह उस दुआ के सदक़े मेरी दुआ कबूल फरमा ले। इसके अलावा नबी का वसीला देना या किसी और का देना ये जायज़ नहीं है। जी दूसरी जो आपका सवाल था आगे, इफ ज़कात गोल्ड ऑन ज़कात अगर जो है ज़कात अगर जो है कई सालों की नहीं गई दी गई है सोनों पे, तो अब क्या करें? अगर तो इंसान ज़कात एक माली इबादत है, अगर कई सालों की नहीं दी गई है तो इंसान को देनी चाहिए कई साल बाद। हाँ, अब अगर इंसान कह रहा है मेरे पास वो मनी ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, तो असल ज़कात अलग से पैसे से नहीं देनी होती है, जो चीज़ पड़ी होती है ना जिस पे ज़कात होती है उसी में से ही देना होता है। हम चूंकि अपना गोल्ड का सेट तोड़ना नहीं चाहते हैं, अपनी अंगूठी को, अपने जो भी हार है, अंगूठी है, कोई भी ऐसा है, कोई भी लॉकेट है, उसको हम तोड़ना नहीं चाहते होते, इसलिए हम अलग से पैसे दे देते हैं। तो असल ज़कात उसी में से ही देना होती है, तो कई सालों की भी ज़कात है तो अगर इंसान के पास माल मौजूद है वो वाला, तो फिर उसे उसी माल से ज़कात देनी चाहिए। अगर इंसान के पास है ही नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो फिर अल्लाह युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, इंसान अल्लाह से तौबा करे और ये इरादा करे कि अल्लाह ने जब भी मुझे माल दिया मैं इतनी ज़कात उसमें से जो है वो अदा कर दूंगा। जी उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी। जी जो आप लोगों के यहाँ सवाल थे, दिस सजदा
इन सलाह ओनली अच्छा ये मेरे भाई जो भी आप सवाल कर रहे हैं ना मिक्सर पे, कोशिश करें अपने पूरे सवाल को एक ही टेक्स्ट में कर दें। अगर आप इधर उधर करेंगे ना, कुछ एक टेक्स्ट में, कुछ दूसरे में, कुछ तीसरे में, तो मुझे अब ऐसे लगता है जैसे अलग अलग सवाल आ गए हैं। तो मैं आपका देखता हूँ जी, जो फ़ोन पे हैं आप बात कर लें जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सर आपने जब भी आज के सबक में जो आपने नामों के बारे में बताया कि जैसे नामों को रखने से कोई मतलब ये सोच के रखना कि इससे जो है जैसे किसी बच्चे का नाम अच्छा रखें तो उसका असर उसके ऊपर होगा, तो ये जायज़ नहीं है, नहीं ऐसे करना है। क्योंकि आस वसलम ने भी तो अपनी अजवाज जो हज़रत मैमूना रजी तरह थी, उनका नाम जो पहले था वो मुझे याद नहीं, तो उनका बदल के मैमूना रखा था। तो क्या अगर हम अपने बच्चों का नाम इससे रखें कि इसके उससे अच्छा असर होता है, तो क्या ये जायज़ नहीं है इस्लाम में सर? देखिए, एक है इस्लाम में अच्छी फालगिरी लेना कि आप एक अच्छा नाम रख लेते हैं, ये जायज़ है। एक है कि आपने किसी का नाम अच्छा रख लिया है, अब आपको कोई काहिन या कोई आमिल बताता है कि ये नाम इस बच्चे पे भारी है लिहाजा इसका नाम बदल दो। अब किसी का नाम है अब्दुल कहार और उसको किसी ने बता दिया कि आपने बच्चे का नाम अब्दुल कहार रख दिया है तो ये नाम भारी है, इस वजह से बच्चा सही नहीं होता है, इसका नाम बदल दो तो बच्चा सही हो जाएगा, वो मेरा मकसद उसको रद्द करना है। अगर वैसे किसी का नाम अच्छा रख दिया जाता है, किसी का अच्छा नाम रख दिया जाता है, तो किसी का बुरा नाम है तो इस्लाम में आके उसको बदल दिया जाता है कि इस्लाम आने से पहले जो है जैसे हज़रत अबू हुरैरा का नाम बताया जाता है अब्दुस्सखर, अब्दुस्सखर, तो उसको जो है वो बदल के अबू हुरैरा या अब्दुर्रहमान नाम रख दिया गया था, तो अब्दुस्सखर से अब्दुर्रहमान नाम रख दिया गया, तो ये नाम बदले जाएंगे। सवाल ये है कि इसके अलावा जो एक बयान किया जाता है ना कहीं पे कि लोग आगे कहते हैं कि हमें किसी आमिल ने बताया है कि बच्चे की बीमारी की वजह यह है कि उसका नाम उसके ऊपर भारी है लिहाजा इसका नाम बदल दो तो वो बच्चे की बीमारी सही हो जाएगी, ये वाले नज़रियात गलत हैं। कोई ऐसा नाम भारी नहीं है और कोई ऐसा नाम नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे उसके लिए जो है वो कोई वो नाम रख लेगा तो खुशकिस्मत हो जाएगा या ये नाम रख लेगा तो वह बदबख्त हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। यानी कोई नाम नहुसत वाला नहीं है जैसे कि लोग बाज समझ लेते हैं, वो रद्द करना मकसद है। इसका मतलब ये है कि नामों से जो है आप अच्छा नाम रख सकते हैं कि जैसे आप से सलम रखा करते थे। जी जी, नाम अच्छा ही रखना है, उस नाम से कुछ ना कुछ इंसान को मानूस होना है। किसी का नाम वो साद रख रहा है तो साद का माना सआदत मंदी है, अल्लाह ताला इसको सआदत मंद करेगा, इस तरह के रखने में जायज़ है ये। लेकिन ये कहना कि सआदत मंदी वाला नाम तो रख दिया, बाद में किसी ने बताया जी ये सआदत बहुत भारी नाम है, आप इसको बदल के इसका कोई और नाम रख लें, तो इसलिए जो है तो वो जायज़ नहीं है जी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी, जेलेटिन के बारे में मैंने बता दिया है। अल्लाह अकबर, आप लोगों के इतने सवालात हो गए हैं कि ऊपर टेक्स्ट चला गया है। अहनाफ जो दुआ वितर में पढ़ते हैं इसके बारे में आपकी किराए क्या है? अहनाफ में जो दुआ है अल्लाहुम्मा नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैक, ये जो दुआ पढ़ी जाती है ये दुआ कुनूत का एक हिस्सा है। ये दुआ कुनूत है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फज्र की नमाज में भी कुनूत करते थे और उसमें भी ये दुआ पढ़ते थे, तो दुआ कुनूत है। और जो वितर की ख़ास दुआ है वो अल्लाह महदिनी फ़ीमन हदईत है, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है और हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की से ये हदीस साबित है। अगर आपको कोई आम से आप जानने वाले हैं, जी ज़रा फ़ोन पे हैं, ज़रा होल्ड कीजिएगा जो फ़ोन पे हैं।
जी, जो एक आम सी बड़ी किताबों में नहीं जाना चाहता हूँ और ना ही मैं इस किताब को बहुत बड़ा हवाले के लिए समझता हूँ, लेकिन आम से बंदे को मैं समझाने लिए कहता हूँ, जो किताब उनके यहाँ फ़ज़ाइल आमाल शुमार की जाती है और उसको हर तबलीगी जमात के साथ दिया जाता है, उसमें हिकायात सहाबा में, और हिकायात सहाबा में जाके हज़रत हसन या हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़ज़ाइल में देखेंगे तो वहाँ पर भी वो बताते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे, वो वहाँ पे वो रिवायत लेके आए हैं बाकायदा अरबी में मौलाना ज़करिया साहब, के हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ वितर में पढ़ने के लिए जो दुआ सिखाई थी वो यही थी, अल्लाहुम्मा हदिनी फ़ीमन हदैत व आफ़िनी फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत। तो यही हसन की रिवायत इमाम अबू दाऊद ने और बाकी किताबों ने वितर में इस दुआ को नकल किया है कि वितर की दुआ है। बाकी जो दुआ अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईन वाली है, वो दुआ भी कुनूत में पढ़ी जाती है और कुनूत किसी नमाज में भी हो सकता है, रुकू के बाद खड़े हो के हाथ उठा के अल्लाह से मांगना और दुआ करना। जी जी आप बात करें। जी वालेकुम सलाम। जी आप अभी कुछ देर पहले बताए थे वितर की दुआ के साथ दूसरी दुआ नहीं पढ़ सकते, तो मेरा एक सवाल था, हरम शरीफ मक्का और मदीना में पढ़ी जाती ना, फिर मैं वही फॉलो करती थी, क्या गलत है? देखें, मैंने आपको ये बात समझाया है कि कुनूत में और वितर में हमें फ़र्क करना है। कुनूत है कुनूत नाजला, जो कि हरम में भी रुकू के बाद बहुत सारी दुआएं की जाती हैं, यहाँ रुकू के बाद आप बहुत सारी दुआएं कर सकते हैं, और एक है कि खालिस वितर पढ़ना, वो उसकी दुआ रुकू से पहले होती है, सूरत फातिहा पढ़ने के बाद, कोई सूरत पढ़ने के बाद उसी हालत में खड़े हुए रुकू जाने से पहले वो दुआ पढ़ के फिर रुकू में जाते हैं, तो वहाँ पे वितर की एक ही दुआ है, और एक है कि आप वो दुआ ना करें। और देखें, दो चीज़ें अलग अलग हैं, एक का नाम है कुनूत नाजिला और एक का नाम है वितर की दुआ। अब हरम में वितर के अंदर ही कुनूत नाजला की जाती है, तो जब आपने कुनूत नाजला करनी है तो फिर रुकू से पहले वितर की दुआ पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि रुकू के बाद सारी जो है वो दुआएं आ रही होती हैं। तो ऐसी सूरत में रुकू के बाद आप जितनी दुआएं चाहें कर सकते हैं, तो हरम में कुनूत नाजला है, वितर की दुआ नहीं है। जी जी वितर की नमाज ही है, नमाज वितर ही है। तो ये जो दुआ है ना, जो हरम में की जाती है वितर के एंड पे, ये फर्जों में भी हो सकती है, लेकिन चूंकि वितर आखिर में हो रहा होता है इसलिए उसमें कर दी जाती है। अगर कोई फजर की नमाज में करना चाहे, जोर की नमाज में, और ऐसा होता है फजर की नमाज में आखिरी रुकू के बाद भी ये दुआएं होती रही हैं। जी जी हाँ, मुझे पता है, मैं हरम शरीफ में थी तब देखती थी मैं। तो ये वही है कुनूत नाजिला जो वितर में पड़ी जाती है, क्योंकि मैं ये हरम शरीफ की तरावी लाइव देख रहे हूँ, तो रुकू के बाद पढ़ रहे थे तो मेरा एक डाउट था, इसलिए मैं क्लियर की जैसा कर रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी ये जो सवाल पड़ा टेक्स्ट में आया है यूट्यूब पे, प्लीज़ जो फ़ोन पे ज़रा होल्ड कीजिएगा, कि किसी के पास इतना पैसा पड़ा हुआ है, अब ये इसकी ज़कात कब देनी है, जब क्या है। जो पैसा पड़ा हुआ है, अगर उस पर साल गुजर गया है, वो चाहे आपका पैसा बैंक में पड़ा है, आप कैश उसको करवाएं या ना करवाएं, जब आपके पास आ गया पैसा, आपके अकाउंट में आपके पास आ गया और उस पर एक साल गुजर गया है, तो अब आपको उस पर ज़कात देनी ज़रूरी है, जब आपको उस पर जो है वो साल गुजर गया। जी साल गुजरना ज़रूरी है, आपके कब्ज़े में होना ज़रूरी है, जो आपके अकाउंट में है आप उसको जब चाहे निकलवा सकते हैं, वो भी आपके कब्ज़े में ही है। कैश करवाना कैश ना करवाना ये जो है वो माना नहीं रखता है, माना ये रखता है कि वो पैसा आपके पास मौजूद है।
जी जो फोन पे हैं बात कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। जी वालेकुम सलाम। मेरा सवाल था, आपने अभी अभी कहा कि ज़कात जो है जो सोना है उसी में से देना चाहिए, अलग से उसके लिए अलग से पैसे नहीं देना चाहिए। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था, मेरा मतलब ये था कि ज़कात उसी पे फर्ज होती है, वो हमारी मर्जी है कि हम अपने उस सेट को जो है वो ख़राब नहीं करना चाहते होते, इसलिए अलग से पैसे से दे देते हैं, लेकिन फ़र्ज़ वो अलग पे नहीं होती है। अगर किसी के पास अलग से पैसा नहीं है तो वो इस्लाम उसको मुकल्लफ नहीं करता, वो उसी में से दे। तो वैसे दे सकते हैं अगर अलग से। जी जी जी, अलग से दे सकते हैं आप, अपने उस सेट को सेव कर लें, उसमें से ना दें, अलग से दे दें, जायज़ है। मेन चीज़ ये है कि जो फ़र्ज़ चीज़ हुई है वो आपके पास जो गोल्ड पड़ा हुआ है उस पर हुई है, ऐसा नहीं है कि उस पर उसके लिए आपको अलग से जो है वो कमाई करके लाएँ और उसकी ज़कात दें, ऐसा नहीं है। ज़कात के लिए एक लिमिट लगा दी 7.5 तोले या 7.25 तोले, जो 85 ग्राम है, इससे नीचे आए तो कोई ज़कात नहीं है। जब इतनी है, इससे ऊपर जितना जितना है, जितना बड़े, किसी के पास जो है वो 500 ग्राम है, किसी के पास 1 किलो सोने का पड़ा हुआ है, तो जब तक वो उसके पास 7.5 तोले यानी 7.25 तोले जो 85 ग्राम बनता है, जब तक इस तक नीचे लेवल नहीं आता है, ऊपर जितना भी लेवल रहेगा, तो टोटल में से ज़कात उसे देना ही पड़ेगी। अगर लेवल नीचे आ गया, ज़कात का निसाब ख़त्म हो गया, तो फिर कोई ज़कात नहीं है। जी, मेरा और एक सवाल था, मैंने आपसे दो दिन पहले भी किया था ये सवाल, लेकिन फिर से कंफ्यूज थे। उनको एक्चुअली मैंने बताया था आपको, मेरे बेटे का निकाह हुआ था, फिर अभी 4 महीने बाद विदाई हुई, तो जेवर तो अभी लड़की को मिला है, लेकिन लड़की के माँ बाप ने उसे पहले से बता दिया था कि उसको ये जेवर दिया जाएगा, तो यानी विदाई से पहले उसे पता था कि उसको जेवर क्या मिलने वाला है, तो फिर ज़कात उसको फ़र्ज़ है या जब उसके हाथ में आया तभी फ़र्ज़ है? जिस दिन से वालदैन ने उसको हाथ में दे दिया और कह दिया कि अब ये तेरा हो गया है, उस दिन से ज़कात उस पे फ़र्ज़ उस साल शुरू हो गया। जब ये साल पूरा हो जाएगा तो फिर ज़कात देना फ़र्ज़ हो जाएगी, साल से पहले पहले ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। निकाह के वक्त वालदैन ने उसे बता दिया था कि ये जेवर तुम्हें दे रहे हैं, तो अब उस पे फ़र्ज़ है देना? जिस दिन निकाह, साल के बाद फिर उसके ऊपर देना ज़कात फ़र्ज़ होगा। जी अच्छा, तो अभी देना चाहिए उसको? अब मुझे नहीं पता साल कब हुआ है, अब 4 महीने पहले हुआ है निकाह हुआ है, तो अब साल पूरा है। 4 महीने पहले विदाई हुई है, एक विदाई से 1 साल पहले निकाह हुआ था। जी, और निकाह पे उसको जो जेवर दे दिया गया था, हाथ में तो नहीं दिया, बस बता दिया गया था कि ये तुमको दे रहे हैं। दे रहे हैं मतलब तेरा हो गया है। हाँ, तो ठीक है, अब उसका हो गया तो साल पूरा हो गया, तब उसको ज़कात देना होगी। जी, यही मसला मुझे पूछना था। जी अस्सलाम। जी, दुआ अरेबिक में पढ़ते हुए माइंड में देखिए, दुआ अरबी में पढ़ते हुए माइंड में तर्जमा लेना, इंसान को पता तो होना चाहिए ना रब से क्या मांग रहा है। एक इंसान को पता ही नहीं है रब से क्या मांग रहा है तो कैसे मांगेगा। दुआ का मकसद तो ये है ना कि इंसान को पता हो कि वह रब से क्या मांग रहा है, तो उसे पता होना चाहिए। जी, थोड़ा सा होल्ड पर रहिएगा जो फ़ोन पर हैं। तो अरबी में जो दुआ करते हुए इंसान को तर्जमा में ये ज़ाहिर है कि मकसद तो दुआ करने का ये है ना कि अल्लाह मेरा ये काम है इसको पूरा कर दे, तो जब वो काम पूरा करवाना है तो पता तो होना ही इंसान रब से क्या मांग रहा है, तो दुआ का मकसद ये है। जी, जो फ़ोन पे बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आपसे वो एक सवाल पूछता था, आपने अभी एक्सप्लेन तो किया है मगर मैं मुझे ज़रा सा क्लैरिटी नहीं। जी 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 जी, बताइए। मतलब हम, मैं जिसे कहते हैं इतने सालों एक चीज़ करते रहे हैं, वो आपने कहा कि ये ऐसा होना चाहिए, जैसे दुआ कनूत आप वितर में पढ़ सकते हैं ना? जी पढ़ सकते हैं, क्यों नहीं पढ़ सकते? हाँ हाँ, जी जी, ये मेरा सवाल था, क्योंकि वो दूसरी दुआ जो है वो याद नहीं है, वो इंशाल्लाह याद कर लूंगा। जी जी, नहीं नहीं पढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, पढ़ सकते हैं, कुनूत वितर में भी पढ़ सकते हैं, फर्ज में पढ़ सकते हैं, किसी में पढ़ सकते हैं।
ठीक है, एक दूसरा सवाल था जी, ये जो जो स्टोन्स होते हैं यानी प्रेशियस स्टोन्स लाइक डायमंड्स या रूबीज, और उस पे भी ज़कात होती नहीं, है? उस पे ज़कात नहीं, अगर डायमंड का गोल्ड से भी महंगा है तो उस पे ज़कात फिर भी नहीं है। अच्छा जी, ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा ख़्याल आप लोगों के काफ़ी सवालात हो गए हैं, मेरा ख़्याल अभी काफ़ी लें। जी ये जो मिक्सर पे सवाल थे, क्या था इट्स ओके टू गो इन सईद आफ्टर सलाह मिक दुआ, नमाज के बाद सजदे में चला जाना डायरेक्ट और कहना कि मैं दुआ के लिए कर रहा हूँ, तो ये अमल ऐसा कोई साबित नहीं है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कभी अगर इंसान किसी जज्बात में आके दुआ करते सजदे में चला गया तो ठीक है, लेकिन नमाज के बाद हमेशा इंसान सजदे में जाके दुआ मांगे ये सही नहीं है। इंसान नमाज के अंदर जो सजदा है उसके अंदर मांगे जो मांगना है, अरबी में याद करे अपने रब दुआएं, हदीस की दुआएं याद करे, कुरान की दुआएं हदीस में नहीं, नमाज सजदे में नहीं पढ़ी जा सकती हैं, जो हदीस की किसी भी जगह की दुआ है वो सजदे में पढ़ सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सजदे में फ़अक्थिरु फ़ीहिन्ना दुआ फ़क़मिनुन अन युस्तजाब लकुम, सजदे में दुआ कसरत से मांगा करो, करीब है कि वो दुआ जो है वो तुम्हारी कबूल हो जाए। तो सजदे में दुआ करें जितनी करनी है, लेकिन नमाज के बाद अलग से सजदा करके उसमें जो लंबी लंबी दुआ करना, इंसान को जिसको ज़रूरत होती है ना वो फिर याद भी करता है। तो सजदे में दुआ करें जो नमाज का सजदा है, चाहे फ़र्ज़ है चाहे नफल है, लेकिन दुआ वो होनी चाहिए जो हदीस से दुआएं मौजूद हैं। कोई भी दुआ जो हदीस की है उसको आप सजदे में पढ़, अपनी ज़बान में नहीं पढ़ सकते, कुरान की दुआएं नहीं। हाँ, सलाम फेरने से पहले ये वो जगह हैं कि जिसमें दुआ मांगने की असल जगह है। जो सलाम फेरने से पहले दुरूशी पढ़ लिया, अब दुआएँ दुरूशी के बाद अब दुआएँ मांगे जितनी मांगनी है, कुरान की दुआएं भी हैं लेकिन हदीस की दुआएं भी हैं, वो कर अपनी ज़बान में नहीं कर सकते। अब यहाँ पे किया नहीं है तो नमाज के बाद अलग से सजदे में जा के दुआ करना, इसकी मेरे ख़्याल ज़रूरत नहीं है और ये जो है अमल ऐसा साबित नहीं है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलात तस्बीह जमात से पढ़ सकते हैं, जायज़ है जी पढ़, अगर तो उसका कोई स्पेशल एहतमाम नहीं किया गया, कोई स्पेशल उसके लिए जो है अनाउंसमेंट नहीं की गई, स्पेशल जो है उसके लिए जो है वो कोई यानी मुहिम नहीं चलाई गई। वैसे ही अगर कुछ लोग जमा हैं तो आओ जमात के साथ नफल नमाजें पढ़ लेते हैं तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन बाकायदा अनाउंसमेंट करना आज रात या आज दिन तस्बीह की नमाज जमात से पढ़ी जाएगी, सारे लोग आएँ हाज़िर हों, ये सही नहीं है। जी जज़ाकल्लाह अहसन, अल्लाह ताला आप लोगों से खैर अता फरमाए। ये कुछ ऐसे सवाल आते हैं, पर अभी मैं इसी पे इक्तफा करता हूँ, आप लोगों ये कुछ और हैं, सजदे में नहीं पढ़ सकते हैं कुरान की दुआएं, ये जायज़ नहीं है, सजदे में कुरान की दुआएं नहीं पढ़ सकते हैं। मसनून कोई भी दुआ है आप उस सजदे में पढ़ सकते हैं, चाहे मस्जिद में जाने की दुआ है अल्लाह मफ्ताह अली बाबा रहमतिक, अब सजदे में दुआ करते रहें तस्बीहात के बाद अल्लाह मफ्ताह अली बाबा रहमतिक, मतलब ये अल्लाह रहमत के दरवाज़े मेरे लिए खोल दें, और ज़ेहन में रखें कि रहमत से मुराद मैं अल्लाह ताला से अपनी जॉब ले रहा हूँ, मैं अपना रिज़्क ले रहा हूँ, मैं अपनी रोज़ी ले रहा हूँ, अपना फ़लाँ काम ले रहा हूँ, और अल्फाज बोल रहे हैं अल्लाह मफ्ताह अली बाबा रहमतिक, अल्लाह रहमत के दरवाज़े मेरे लिए खोल दें, अल्लाह रहमत के दरवाज़े मेरे लिए खोल दें, और दुआ पढ़ रहे अल्लाह मफ्ताह अली बाबा रहमतिक, तो जायज़ है, ये मसनून दुआ है। लेकिन अगर सजदे की नहीं है, लेकिन सजदे में आप पढ़ सकते हैं कोई भी दुआएँ जो किसी भी मौके पर हों। जी अल्लाह ताला आप लोग सब लोगों को जाय खैर अता फरमाए, मैं इसी के साथ इजाज़त लेता हूँ, अल्लाह ताला आप सब लोगों को जाय खैर अता फरमाए। आप लोगों से खुसूसी दुआओं की दरख्वास्त है, अल्लाह ताला हम सबको दुनिया और आखरत में हर किस्म की भलाई अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु अहसन। आपका सवाल क्या था, आपका सवाल सजदे में दुआ रब्बी,
रब्बिर हमुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये सजदे में नाप करें, कुरान की दुआ है। रब्बिर हमुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये सजदे की दुआ, कुरान की दुआ है, इसको सजदे में ना पढ़ें। कुछ लोग कहते हैं कि ये तिलावत नहीं है, ये दुआ है, बतौर दुआ के कर सकते हैं। तो बात यह है कि ऐसे तो हम फिर हर चीज़ का जवाब दे सकते हैं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया है कि कुरान को रुकू और सजदे में ना पढ़ा जाए, तो फिर हम ही ले करके जी ये तो दुआ है, ये तो कुरान नहीं है, ये हम आयत के तौर पे नहीं पढ़ रहे, ये हम दुआ के तौर पे पढ़ रहे हैं। भाई है तो कुरान के अल्फाज ही ना, तरतीब या स्टाइल या जुमला या लफ्ज़ तो कुरान का ही है ना, जुमला पूरा का पूरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, तो है तो पूरा दुआ कुरान का ही सेंटेंस, तो बेहतर है इसको ना पढ़ा जाए। जी आप इसको सलाम से पहले पढ़ें, सलाम से पहले पढ़ें, उस टाइम लंबा चौड़ा मौका मौजूद है, आप पढ़ें उस वक्त। अल्लाह ताला आप सब लोगों को ज़ाखिर अता फ़रमाएँ और अल्लाह ताला हमें जो है वो अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनुल जज़ा।